we are going to enter into the preaching of the word. And I do believe that all are eagerly waiting that God is going to intervene among us. Amen. Amen. Am I right? Are you happy that God is right here to speak to you? Amen. And in the in-between, we are very happy that Pastor Ratan George from Ephesians Tabernacle of Trinidad is present here to preach the word. And as well as Brother Manoj and Brother Thapa, both the translator Ajbets, who are specially ready. And Brother Manoj is leading the translation, and we will be praying for him that God may help him in translation and give him the right words. And as well as God may give us all the light understanding. Amen. May God bless you all. Praise the Lord. Praise now the Lord. We do invite our Pastor Ratan George, if he's here, let him come with the word of God. God bless you. Amen. Amen. Welcome, brother. Welcome. Amen. Thank you. God bless you, Brother Mishra. God bless you. God bless you. All these saints who are locked on, special greetings to you all. You know, it's a pleasure. भाई मिश्रा और सभी संतों को इस लॉकडाउन में खास तरीके से खास अभिवादन देते हैं हम. Amen. So nice to see Brother Manoj and also Brother Thapa there to assist. Yeah. Yes. भाई मनोज को और भाई थापा को उनको मदद के लिए देखने से अच्छा लगता है. Amen. Special greetings to all the pastors. I think I saw in YouTube Brother Roshan. God bless you, Brother Roshan. और खास तरीके की अभिवादन जो है देते हैं सारे पास्टर्स को और YouTube में मैंने देखा भाई रोशन भी है उनको खास अभिवादन देते हैं. Amen. And I just want to do something, you know, before we go into the message this morning. और इस सुबह मैं संदेश में पहले जाने से पहले मैं एक बात को बताना चाहता हूँ. Brother Mishra sent two prayer requests for us, Brother Sister Jagdala. भाई मिश्रा ने प्रार्थना की विनती भेजी है बहन जगदला के लिए and brother Sinha और brother Simha and also we have a request right in the United States of America for brother James. We want to pray for them. और भाई जेम्स में जो कि यूनाइटेड यूएस के अंदर में है उनके लिए भी प्रार्थना विनती दिया गया है हम उनके लिए प्रार्थना करेंगे. I know with all the pastors that are online और मैं जानता हूं कि जितने भी पास्टर्स लोग ऑनलाइन में we join together and make supplication for this very important prayer. हम एक साथ इकट्ठा होकर मिल करके इस बहुत महत्वपूर्ण प्रार्थना को उठाएंगे. I know you all have been praying for these believers, but let us do it as a group now. और मैं जानता हूँ कि आप सबके सब विश्वासी होने के नाते प्रार्थना कर रहे हैं लेकिन अब हम एक साथ एक झुंड होकर प्रार्थना करेंगे. And I invite you all to bow your heads, let us pray. और मैं विनती करता हूँ कि आप अपने सरों को झुकाएं और हम प्रार्थना करें. Dear Heavenly Father, we come before you today. हमारे स्वर्गीय पिता, हम तेरे पास आते हैं आज के दिन में. We want to thank you that you are the same yesterday, today, and forever. हम तेरा धन्यवाद करना चाहते हैं कि तू कल, आज और युगानुयुग एक सा है. You remain the same yesterday, today, and forever in characteristics. तू अपने चरित्र में, अपने गुणों में हमेशा ही कल, आज और युगानुयुग एक सा बना रहता है. And you promise that healing is the children's bread. और तूने ये प्रतिज्ञा की है चंगाई तो बच्चों की रोटी है. Again, we would like to bring these three very important prayer requests today. फिर से हम आपके सम्मुख में इन तीन महत्वपूर्ण प्रार्थना विनती को लाना चाहते हैं. Lord, these needs are before you this morning, this day. प्रभु ये जरूरतें आपके सामने हम रखते हैं आज के दिन में. We want to remember our senior brother Sinha. और हम याद करना चाहते हैं अपने बुजुर्ग भाई सिन्हा को. That Lord, you would remember him in his bed. प्रभु तू उसकी खाट में उसे स्मरण कर इस वक्त. He's experiencing health issues, Father. वो ऐसे अनुभव से गुजर रहे हैं जिसमें शरीर को तकलीफ हो रही है. But you know you are our doctor, you are our physician, Father. लेकिन आप जानते प्रभु कि आप हमारे वैद्य हैं, physician हैं. And when we are sick, you are the only one we know that we could come to. और जब हम बीमार होते हैं हम जानते हैं कि आप ही एकमात्र हैं जिसके पास हम आते हैं. You always do a very perfect job.
आप हमेशा ही एक सिद्ध काम को करते हैं. Sometimes with medication, sometimes without medications. कभी कभी दवाइयों के जरिए से, कभी कभी बिना दवाइयों के भी. In all different ways, Father, you heal our bodies. और विभिन्न विभिन्न प्रकार से प्रभु आप हमारे शरीरों में चंगाई लाते हैं. We are praying for the restoration of the health for our brother Sinha today. और हमारे भाई सिन्हा के लिए हम उनके अच्छे स्वास्थ्य को यथास्थिति में लौट आने के लिए प्रार्थना करते हैं. May you touch him, Father. Let him rise out of his bed healed in the name of the Lord Jesus Christ. पिता तू अब उसे छू ले इस वक्त वो ताकि अपने खाट से प्रभु यीशु मसीह के नाम से आज खड़ा हो जाए. We believe this day, Father, for the divine touch upon his body. और हम विश्वास करते हैं इस दिन में प्रभु आपके दिव्य उसके छुए जाने के लिए. We pronounce his victory in the name of our Lord Jesus Christ. और हम प्रभु यीशु मसीह के नाम में जय की घोषणा करते हैं. We also want to remember Sister Jagdala. और हम बहन जगदला को भी याद करना चाहते हैं. That Lord, you will touch her also, Father. कि प्रभु तू उसे भी छू ले. She have a family that is around her that is concerned about her health. और उसके एक परिवार है जो कि उसके लिए चिंतित है उसके स्वास्थ्य के बारे में. And she's having a lungs issue, Father, with some pneumonia or something like that. और उसके कुछ फेफड़ों में तकलीफ है, कुछ निमोनिया हुआ है. And we are praying, Father, that Lord, our sister would be healed and she would be well. और हम प्रार्थना कर रहे हैं कि प्रभु हमारी बहन चंगी हो जाए और ठीक हो जाए. She have a grieving husband and she has family that Lord might be looking forward for her to come out of that bed. और उसका पति जो दुख में है और उसका परिवार जो है जो कि इच्छा रखते हैं कि वो अपने खाट में से बाहर आ जाए शाम. It could be very hurtful, Father, for all of them today. और ये उनके लिए ये बहुत ही दुख की बात हो रही होगी उस समय प्रभु जब वो शाम को. And we are all anxiously waiting for her restoration of health, Father. हम बड़ी उत्तेजना से प्रभु इंतजार कर रहे हैं कि उनको यथास्थिति स्वास्थ्य में वो पहुंच जाएं. We pray for our sister complete healing. और हम अपनी बहन की पूर्ण चंगाई के लिए प्रार्थना करते हैं. On this day, Father, in the name of our Lord Jesus Christ. इस दिन में हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम में पिता हम मांगते हैं. Thank you for touching her, Father. और धन्यवाद देते हैं प्रभु आपने उसे छुआ है. Thank you for hearing our prayer. और धन्यवाद देते हैं हमारी प्रार्थना को आपने सुना है. As we commit that family into thy hand. जैसे कि हम उस परिवार को आपके हाथों में समर्पित करते हैं. In the name of the resurrected Lord Jesus Christ. उस पुनर्स्थित प्रभु यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं. We want to pray for Brother James in Florida. और हम फ्लोरिडा के अंदर में भाई जेम्स के लिए प्रार्थना करते हैं. Who had contracted the COVID-19. जिनको कि COVID-19 का इन्फेक्शन हुआ है. And Lord, we are praying, Father, for the restoration of his health. और प्रभु हम उसकी स्वास्थ्य को यथास्थिति में अच्छी स्थिति में लौट आने के लिए प्रार्थना कर रहे हैं. We have seen you heal many COVID-19 cases in this season. हमने देखा है प्रभु इस ऐसी ऋतु के अंदर में आपने बहुत सारे COVID-19 से बीमार व्यक्तियों को चंगाई दी है. And we are praying for another testimony in our brother James. और हम प्रार्थना करें कि हमारे भाई के अंदर में चंगाई से आपकी एक और गवाही निकले. May he be healed, Father, completely well. होने दीजिए वो पूरी तरीके से चंगा हो जाए पूर्ण रीति से. He is the only child for his grieving mother. वो अपनी दुखी माँ का एकमात्र बच्चा है. And I'm praying, O God, for the restoration of the child. और मैं प्रार्थना करता हूँ पिता उस बच्चे की यथास्थिति अच्छे स्वास्थ्य में लौटाने के लिए. With perfect health and strength back to his mother again. ताकि वो पूरी तरीके से स्वस्थ हो जाए और ताकत में आए और अपनी माँ के पास लौट आए. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम में हम प्रार्थना करते हैं. May you remember all the saints, Father, who are in the service today. और आप याद रखें सारे संतों जो इस शाम को सभा में शामिल हैं. If there are anyone that is not yet a Christian, और अगर कोई ऐसा है जो अब तक मसीही नहीं है, I pray that Lord you would open the eyes of their understanding. और मैं प्रार्थना करता हूँ प्रभु तू उनकी समझ की आंखों को खोल दे. They will understand the message of the hour. ताकि वो घड़ी के संदेश को समझे. They would understand the plan of God in this hour. और yes. वो परमेश्वर की योजना को जो इस घड़ी के लिए है उसे समझे. They would surrender their life and give it over to you today. और वो अपने जीवन को तेरे हाथों में समर्पित करे और तुझे दे दें. And may you bless all the pastors and their congregations. Yes. तू सारे पास्टरों को और उनकी सभाओं को आशीष कर. I pray that Lord you will strengthen them in a great and mighty way.
मैं प्रार्थना करता हूँ प्रभु तूने एक बड़ी ही रूप में उन्हें ताकत दे और उन्हें आशीष कर unspiritual health. प्राकृतिक और स्वाभाविक और आत्मिक ताकत दे अच्छे स्वास्थ्य दे आत्मिक I commit them all into thy hands. और मैं उन्हें सबों को तेरे हाथों में समर्पित करता हूँ And may the great love of God that shed abroad yes. in our hearts. और उन्हें देखिए वो परमेश्वर का महान प्रेम हम सबों के हृदयों में आने पाए Have its preeminence in our midst today. और हमारे मध्य में वो पूर्ण अधिकार ले As we commit ourselves into thy hands. जैसे कि हम अपने आप को तेरे हाथों में समर्पित करते हैं And thank you for answering our prayer. और हम धन्यवाद देते हैं कि हमारी प्रार्थनाओं को आपने उत्तर दिया है In the wonderful and blessed name of our Lord Jesus Christ, we pray today. हमारे उस अद्भुत और बहुत ही आशीषित नाम हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम में हम प्रार्थना करते हैं आज. Amen and amen. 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 So God bless you all again. तो फिर से प्रभु आप सबों को आशीष करे. And today I just want to continue with where we left off on the subject. और तब आज मैं निरंतर उस विषय को आगे बढ़ाना चाहता हूँ जिसे हमने पहले छोड़ा है यहाँ पर से I hope that the question and answers last week Thursday was of a benefit to you all. और मैं आशा करता हूँ कि पिछले बृहस्पतिवार को जो भी प्रश्न और उत्तर की श्रृंखला हुई है उससे आपको सबको आशीष मिली होगी Especially the one who would have asked the question. और खास तरीके से उनको जिन्होंने कभी वो को प्रश्न पूछे हैं I hope that you are clear in your mind now. और मैं आशा करता हूँ कि आप अपने दिमाग में इस बातों को साफ साफ समझ गए होंगे And I thought that it was absolutely important to answer that question first. और मैंने सोचा था कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि पहले उन प्रश्नों का उत्तर दे दिया जाए Because I would want to continue preaching, but to your understanding by the grace of the Lord. लेकिन क्योंकि मैं आगे उसमें प्रचार निरंतर आगे बढ़ाना चाहता हूँ लेकिन प्रभु के अनुग्रह के द्वारा आपकी समझ को के लिए So we all know that the chapter that we are studying from is Genesis chapters 3. हम सब के सब तो जानते हैं कि हम जिस अध्याय से अध्ययन कर रहे हैं वो उत्पत्ति तीसरा अध्याय है And because of the ministry of Brother Branham, the book of Genesis and the whole Bible became a new book. और क्योंकि भाई ब्रैनम की सेवकाई की वजह से और उत्पत्ति की पुस्तक और पूरी बाइबल ही नई पुस्तक बन गई है We learn to appreciate the book of Genesis and Revelation so much more now because of the message. और संदेश की वजह से अब हम उत्पत्ति की पुस्तक और प्रकाशित वाक्य की पुस्तक की सराहना और अधिक कर पाते हैं Because Brother Branham said the book of Genesis carries all germinative seed. और right. क्योंकि भाई ब्रह्म ने कहा कि उत्पत्ति की पुस्तक में सारे जो अंकुरित होने वाले बीज है उसकी पुस्तक वो है But the book of Revelation is a reproduction of all those germinative seeds. लेकिन जो कुछ भी अंकुर वहां पर फूटे हैं उत्पत्ति की पुस्तक में प्रकाशित वाक्य की पुस्तक में वो वहां पर प्रकट हो जाएंगे So there is absolutely nothing that has happened in the world today. और तब जो कुछ भी आज संसार में घट रहा है वो कुछ ऐसा नहीं है That does not have its references in the Bible. कि जिसका एक जो उदाहरण जो है जो वहां बाइबल के अंदर में जो नहीं दिखाता है ऐसा नहीं है Scientific world are very puzzled. और वैज्ञानिक जो संसार है वो तो बहुत ही उलझन में है Amen. But we are not puzzled. लेकिन हम लोग उलझन में नहीं है We would have been puzzled if we were not in the message. अगर हम संदेश के अंदर में नहीं होते तो हम भी परेशान होते उलझन में पड़े रहते Absolutely. Our life would have been contaminated with confusion. और तब हमारा पूरा जीवन जो है गड़बड़ी से घिरा हुआ रहता But we are no more confused. लेकिन हम और अधिक गड़बड़ी में नहीं है Why? क्यों Because seven angels came and opened up the seals. सात स्वर्गदूत आए और वो मोहरों को खोल दिया And because of the opening of the word और क्योंकि वचन के खुलने के द्वारा we have become a special people. हम एक खास प्रकार के लोग हो गए Just Amen. Like the Bible said. जैसे कि बिल्कुल ठीक बाइबल ने कहा है Pilgrims and strangers journeying through this land. ऐसे अजनबी ऐसे पिलग्रिम होकर के जो इस पृथ्वी से गुजर रहे हैं A very peculiar people. एक बहुत ही खास प्रकार के लोग And that is who the bride is. और यही तो वो दुल्हन जो है वो है so the peculiarity of ourselves are identified with the message of the hour. और हमारी जो खास प्रकृति है वो इस घड़ी के संदेश के साथ मेल खाती है पहचान देती है And in case you are not aware of it, और अगर आप इस बारे में नहीं जान पा रहे हैं नहीं पहचानते हैं इस बात को Since we are in the message of the hour,
कि जब से हम संदेश में हैं इस घड़ी के, we are totally different from everyone else that have outside there. हम जो हैं बाहर जितने भी लोग हैं हर एक से बिल्कुल पूरी तरीके से अलग हैं. Everybody else outside there have one birth. और हर एक जो बाहर है हर एक मनुष्य का एक जन्म हुआ है. But we have two births. Amen. लेकिन हमारा दो जन्म हुआ है. And because we have two births, और क्योंकि हमारा दो जन्म हुआ है, it makes us totally different from everybody else outside there. ये हमें हर एक जो बाहर रह रहा है उससे जो है बिल्कुल पूरी तरीके से अलग बना देता, भिन्न बना देता. Natural birth, हमारा एक स्वाभाविक जन्म हुआ है. And we have a supernatural birth, which is our word birth. Amen. और हमारा एक परमालौकिक जन्म हुआ है जो कि वचन का जन्म है. And the reason why you could sit and call for the word of God in your life, amen. इस ये कारण उसका ये दिखा रहा है कि आप बैठकर अपने जीवन में परमेश्वर के वचन को बुला रहे हो. Because you were not born by the will of the flesh. क्योंकि ये इसके लिए है कि आप शरीर की इच्छा से जन्मे नहीं हो. You were not born by the will of a man. Amen. आप मनुष्य की इच्छा से जन्मे नहीं हो. You were not born by the will of a woman. और आप किसी स्त्री की इच्छा से जन्मे नहीं हो. But you were born by the will of God. तो लेकिन आप जो है परमेश्वर की इच्छा से जन्मे हो. As a son of God, we came directly from His presence. और एक परमेश्वर का पुत्र होने के नाते हम सीधे सीधे उसकी उपस्थिति से आए. Inside an interval of time. और उस समय के ऐसे अंतराल के बीच में इस घड़ी में. And we are returning right back to eternity again. और उस अनंतता से हम आए समय के अंदर में और हम वापस अनंतता में लौट रहे हैं. हालेलुया. So we are so thankful to God for this privilege. तो इसके लिए इस सौभाग्य के लिए हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं. And may the Lord bless you all. तो होने दे परमेश्वर आप सबू को आशीष करे. Always remember to pray for your pastors. हमेशा याद रखें कि अपने पास्टरों के लिए प्रार्थना करें. Because these pastors have a responsibility. क्योंकि इन पास्टरों की जिम्मेदारी है. To feed you the word of God, कि आपको परमेश्वर के वचन से खिलाएं, and that word of God will bring your body change. और वो परमेश्वर का वचन आपके शरीर को बदल डालेगा. So Amen. The fivefold ministry are very important people in our lives. Yes. तो पांच प्रकार की सेवकाई जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण सेवकाई, वो लोग हैं जो हमारे जीवन में महत्वपूर्ण हैं. So we want to remember them always in our prayer. तो हम हमेशा अपनी प्रार्थना में उन्हें याद रखना चाहते हैं. Especially the most senior pastors, और खास तरीके से जो बहुत ही बुजुर्ग पास्टर लोग हैं. Remember them in your prayer, especially for their health and for their strength. और खास तरीके से उनको उनके अच्छे स्वास्थ्य के लिए और उन्हें सामर्थ्य मिलने के लिए आप प्रार्थना में याद रखें. And for their protection in this COVID-19 season. और उनकी सुरक्षा के लिए खास तरीके से इस COVID-19 की जो ऋतु चल रही है उसमें. And I want to remind you of a scripture. और मैं आपको एक वचन को याद दिलाना चाहता हूँ. In Psalms 91 verse 7, the Bible said. और भजन संहिता 91 और उसका सातवां वचन में बाइबल कहती है. जो 1000 fall at our side, right? हजार जो है हमारे बगल में गिरेंगे. And 10,000 at our right hand. और हमारे दाहिनी ओर 10,000 गिरेंगे. It shall never come nigh thee. मैंने पंतु ये तेरे पास कभी ना आएगा. Amen. In Trinidad here. In Trinidad के भीतर में. Since the COVID-19 season. और COVID-19 का जब से ऋतु शुरू हुई है. I told the believers in our church here. मैंने अपने कलीसिया में विश्वासियों से कहा. Take that scripture, write it and put it on your doors. उस भजन संहिता 91 के वचन को ले लो और अपने दरवाजे पर लिख लो. In this COVID-19 season, इस COVID-19 ऋतु के अंदर में, and let it be the life of that blood that is applied in your homes. और होने दे कि वो उसका जीवन, वो लहू जो उसका है, वो आपके घरों में लगाया जाए. Satan decides to campaign a visit in your home. और जब शैतान ऐसी इच्छा रखता है कि वो आकर तुम्हारे घरों में आने की कोशिश करे. When he look at your doorpost, he will see blood. और जब वो तुम्हारे द्वारों पर, द्वारपटलों को देखे, तो वो देखे लहू वहां लगा हुआ है. Glory to God. And they have done it back home here. और उन्होंने यहाँ पर हमारे घर में किया है, इधर ट्रिनिडेड में. And by the grace of the Lord, और प्रभु के अनुग्रह से, the Lord has been good to us.
प्रभु हमारे लिए भला रहा है. And Satan had been keeping his distance. और शैतान जो है अपनी दूरी बनाए हुए है. Satan had been keeping his distance. और शैतान अपनी दूरी को बनाए हुए है. Nice testimony. Yes, so by the grace of the Lord, I am thankful to you to be having you all here today. So, मैं प्रभु के अनुग्रह से मैं धन्यवाद देता हूँ आप सबों को यहाँ पर उपस्थित होने के लिए. And now this part of the message that I'm going to preach this morning. और अब इस सुबह में जो ये भाग संदेश का मैं प्रचार करने जा रहा हूँ. I want to let the sisters know. और मैं जानना चाहता हूँ कि बहनें इस बात को जानें. Mothers and daughters. और माएं और पुत्रियां. I want you to be very relaxed. और मैं चाहता हूं कि वो बहुत ही आराम से रहें. I don't want you to feel funny in any wise. और मैं नहीं चाहता हूं कि आप किसी प्रकार से आप मजाकिया इस बात को समझें अपने लिए. But there are some details that I am going to talk about. लेकिन कुछ गहराइयां की बातें जो मैं कहने जा रहा हूं. It is the word. ये तो वचन है. It was an avenue that was opened by the prophet messenger. ये तो ऐसा स्थान खोल दिया गया है हमारे भविष्यवक्ता संदेशवाहक के द्वारा. And it has brought enlightenment to all of us because of the revelations of the day. और ये इस दिन के प्रकाशन के द्वारा हम सबों के लिए वो प्रकाश को ले आया है. It will be reality. और ये तो असलियत होगी, वास्तविक बात होगी. It will be the word of the Lord. ये प्रभु का वचन होगा. And all you need to do is observe, pay attention. और सब कुछ जो आपको करना है वो ये करना है कि ध्यान देना है. And may the Lord bless you with eyes of that you will be able to see more in the scripture. और होने दे कि परमेश्वर आपको ऐसे सुरमा देकर आशीष करे कि आप और अधिक बातों को देख सको. The brothers we will look at maybe a little more in the next service. और भाइयों के बारे में हम हो सकता है कि प्रभु चाहे तो हम आगे को दूसरी सभा में देखेंगे. But what are we talking about? लेकिन हम किसके बारे में बोल रहे हैं? COVID-19 and its genetic mutation. और COVID-19 और उसके जीवाणु के परिवर्तन. We must remember that there is something happened with our bodies since Genesis chapter 3. हमें याद रखना चाहिए कि उत्पत्ति 3 अध्याय से हमारे शरीरों के साथ कुछ हुआ है. It is a secret that had been locked up in scriptures. और ये तो वो भेद भरा हुआ था जो कि वचनों के अंदर में बंद था. But the great intelligence of the Holy Spirit लेकिन पवित्र आत्मा की महान बुद्धिमता ने came into the prophet messenger और इस भविष्यवक्ता संदेशवाहक के भीतर में आकर and he began to express himself और वो अपने आप को प्रकट करने लगा. God's way of expressing himself to his people परमेश्वर का जो तरीका अपने लोगों के पास अपने आप को व्यक्त करना is through his prophets वो अपने भविष्यवक्ता के जरिए ही होता है. The prophet goes in into the mind of God. और भविष्यवक्ता जो है परमेश्वर के दिमाग के अंदर में जाता है. When he goes in into the mind of God, और जब वो परमेश्वर के दिमाग के भीतर जाता है, he comes to the congregation, और वो सभा के पास आता है. And he expresses the mind of God in word form. और वो परमेश्वर के दिमाग को उसके विचार को वचन के रूप में व्यक्त करता है आगे. And when it is revealed to you, और जब ये आप पर खुल जाता है प्रकट हो जाता है and you become a part of the word that the prophet preached और आप उस वचन का भाग बन जाते हो जो भविष्यवक्ता ने प्रचार किया. Then automatically what do you become? तो फिर अपने आप ही फिर आप क्या बन जाते हो? In the earth that you are living in जिस पृथ्वी में जब आप रह रहे हो the expression of God's mind his thoughts in body form now. Amen. परमेश्वर के विचार का प्रकट रूप जो अब इस शरीर में हो. And that is who Amen. We are today. और यही बात तो आज हम हैं आज. And we yeah. must say we appreciate the avenues that have been opened for us in this end time. तो हमें उसके उस बड़े स्थान को जहां पर उसने खोला है उसकी सराहना करनी चाहिए इस अंतिम दिनों के अंदर में जो खोला है. So just for a moment of time, let us stand to our feet and read Genesis chapter 3 verse 1. तो थोड़े समय के लिए हम अपने पांव पर खड़े होकर उत्पत्ति 3 अध्याय उसके पहले वचन को देखेंगे. Now you would know that the scriptures are that we are preaching about is Genesis chapter 3. और अब आप जानते हैं कि जो वचन हम जिसमें प्रचार करने जा रहे हैं वो उत्पत्ति 3 अध्याय है. In all the messages that we had been preaching, we had been reading it a lot. और सारे संदेशों में जो हम प्रचार कर रहे थे हम पढ़ते हुए आ रहे हैं बहुत अधिक.
But we will just read two verses of scripture, verse 1 and verse 16. लेकिन हम उस तीसरे अध्याय के उत्पत्ति के पहले वचन और 16वें वचन को ही पढ़ेंगे, केवल दो वचन. So now Moses is saying here, now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made. And he said unto the woman, yea, had God said, ye shall not eat of every tree of the garden? तब यहोवा परमेश्वर ने जितने बनैले पशु बनाए थे उन सब में सर्प धूर्त था. और उसने स्त्री से कहा, क्या सच है कि परमेश्वर ने कहा कि तुम इस वाटिका के किसी वृक्ष का फल न खाना? Let us read verse 16. अब हम 16वें वचन को पढ़ेंगे. And unto the woman he said, I will greatly multiply thy sorrow and thy conception. In sorrow thou shalt bring forth children, and thy desire shall be to thy husband, and he shall rule over thee. फिर स्त्री से उसने कहा, मैं तेरी पीड़ा और तेरी गर्भवती होने के दुख को बहुत बढ़ाऊंगा. तू पीड़ित होकर बालक उत्पन्न करेगी और तेरी लालसा तेरे पति की ओर होगी और वो तुझ पर प्रभुता करेगा. Amen. Let us pray. हम लोग प्रार्थना करेंगे. Dear Heavenly Father, we bring this service before you today. हमारे स्वर्गीय पिता, हम इस सभा को तेरे सामने लाते हैं आज. We pray that your blessings would be upon the scriptures. हम प्रार्थना करते हैं प्रभु, तेरी आशीषों को इन वचनों के ऊपर उड़ेल. May you come one more time and open the eyes of our understanding. उन्हें दे, तू फिर से एक बार और आकर हमारी समझ की आंखों को खोले. Give us eyes of that we will be able to see, Father. हमें आंख पर लगाने का सुरमा दे ताकि हम देख पाए प्रभु. Lord, with eagle visions today. प्रभु, उस उकाब की दर्शन को दे करके. And we want to thank you for this privilege. और हम इस मौके के लिए, सौभाग्य के लिए तेरा धन्यवाद करते हैं. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम में हम प्रार्थना करते हैं. Amen. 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 God bless you. Be seated. प्रभु आप सबको आशीष करे, आप कृपया बैठ जाइए. Amen. So we want to let us go into this message today. तो अब हम इस संदेश में जाना चाहते हैं. You know, I was trying to listen to Brother Roshan's message last Friday. और आप जानते हैं कि पिछले शुक्रवार को मैं भाई रोशन के संदेश को सुनने की कोशिश कर रहा था. It is one man that has understand more in India than everybody else does be Brother Roshan. और ये तो एक व्यक्ति है जो भारत में समझता है कि सब और दूसरे व्यक्तियों से अधिक बढ़कर. So I thought that I would come in and listen to him. और मैंने सोचा कि मैं जाकर उनकी सुनूंगा. And I was listening to him talking about like gene and blood and these different things. और मैं उसको सुन रहा था कि वो लहू के बारे में और जीवाणु के बारे में और अलग अलग प्रकार की बातों के बारे में बोल रहे थे. And I was looking at the excitement of some of your faces and I realized that he was doing an excellent job. और मैं आप सबों के कुछों के चेहरों को देख रहा था, उसमें वो उत्साह देख रहा था, तो मैंने देखा कि वो बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं. Amen. And I want you to know that if there is a servant of God that I appreciate a lot is that one. और तब मैं आपको ये जान देना चाहता हूँ कि एक परमेश्वर का कोई दास है जिसकी मैं बहुत सराहना करता हूँ, वो भाई है. And you know the Lord always give me nice people to be with and I'm thankful to God for that. और आप जानते हैं कि प्रभु मुझे हमेशा अच्छे लोगों को देता है और प्रभु का मैं उस बातों के लिए धन्यवाद करता हूँ. And now I don't know why I find so much favor in the eyes of God. और तब मैं नहीं जानता हूँ कि क्यों प्रभु की दृष्टि में मुझे वो सब फेवर मिलता है. That he gave me men like Brother Mishra and these brothers that you know are special people now to me. और तब उस भाई मिश्रा के जैसे और ये भाइयों के जैसे खास लोगों को मुझे दिया है प्रभु. Amen. So God bless you all. As we go into this message now. मैं प्रभु तो आप अब तब आपको आशीष करें. अब जैसे हम संदेश में जा रहे हैं. What we are looking at here in the book of Genesis. यहाँ पर हम उत्पत्ति की पुस्तक में क्या देख रहे हैं? I remember one time Brother Branham preaching in 1964. और मुझे याद है भाई ब्रानम ने एक बार प्रचार किया 1964 में. He was preaching the unveiling of God. और वो प्रचार कर रहे थे परमेश्वर का बेपर्दा होना. And then when he taught the people did not catch it. और तब उन्होंने सोचा कि लोगों को ये बात समझ में नहीं आई. He changed the title and he preached it again for another time. और फिर उन्होंने उसके शीर्षक को बदला और फिर से दोबारा उसे प्रचार किया दूसरी बार. And he called it a mighty God that is unveiled before us. और उन्होंने उसका शीर्षक दिखाया कि बलि परमेश्वर हमारी आंखों के सामने बेपर्दा हुआ. And inside of that unveiling of God, और उस परमेश्वर के बेपर्दा होने के भीतर में, Brother Branham was using a very, very, very important illustration. और भाई ब्रैनम वहां पर बहुत ही महत्वपूर्ण उदाहरण को दे रहे थे. He went on a stage and he began to talk about an act.
और वो वहां पर स्टेज के ऊपर में गए, प्लेटफॉर्म के ऊपर में गए और वो एक नाटक के बारे में बता रहे हैं। How on that stage there will be many different actors. कैसे कि उस नाट्यशाला के अंदर में, उस स्टेज के अंदर में विभिन्न विभिन्न प्रकार के अभिनेता होते हैं। And how one man could be doing several different roles in a play. और किस प्रकार से एक व्यक्ति एक नाटक के अंदर में बहुत सारे अभिनय करता है। Brother Branham called it enmorphy. और भाई ब्रैनम ने उसे कहा कि एनमॉर्फी, चेंजिंग फ्रॉम वन स्टेज टू अनदर, एक स्थिति से दूसरे स्थिति में बदलना, एक रूप से दूसरे रूप में बदलना, नॉट ए डिफरेंट पर्सन, कोई दूसरा व्यक्ति नहीं, इट इज द सेम पर्सन, ये तो वही व्यक्ति है, इन फादरहुड, और पिता के रोल में, पिता के कार्य में, इन सनशिप, पुत्र के पद पर, एंड होली स्पिरिट, और पवित्र आत्मा। The only difference are three different dispensations. और केवल एक ही बात का अंतर है कि अलग अलग समय अंतरालों में, समयों में। Three different manifestations. लेकिन ये तीन अलग अलग समय में घटना होता है इनका। When we go into the book of Genesis, और जब हम उत्पत्ति की पुस्तक में जाते हैं, in chapter 3, what we had been seeing, उत्पत्ति तीसरे अध्याय में क्या हम देख पाए हैं, is the serpent, the devil who is an impersonator. और वो तो शैतान जो कि नकल करने वाला है। He had an intention, उसका एक विचार है, उसकी कोई इच्छा है, to improve himself into the human race through the serpent, ताकि वो अपनी उन्नति करे और मनुष्य जाति के अंदर में आए सर्प से उन्नति कर। So he wanted to be more than a beast and into the human race. तो वो चाहता था कि वो पशु से बढ़कर उन्नति कर मनुष्य जाति के वंश में घुस जाए। So when he came to the human race in Genesis chapter 3, तब उत्पत्ति तीसरे अध्याय में जब मनुष्य वंश जाति के अंदर में घुसा आया, he came with the intention to promote himself. तो उसके उस विचार से, उस इच्छा से वो आया कि अपने आप की वो उन्नति करे। That he did. और वो उसने किया भी। But what did the Lord do in the curse? लेकिन अब प्रभु ने वहां पर क्या श्राप लाया? Put the serpent out of the equation. और उस कड़ी में से परमेश्वर उस सर्प को बाहर निकाल दिया। He removed the serpent completely out of the equation. और उसने सर्प को पूरी तरीके से उस कड़ी में से बाहर कर दिया। Put him into the reptile kingdom. उसे निकालकर उसके रेंगने वाले जंतु के राज्य में डाल दिया। Now the impersonator. अब वो नकल करने वाला। Is disguised behind fatherhood and sonship now. अब वो इस प्रकार से ऐसी स्थिति में पड़ गया और छुपा हुआ है कि वो पिता के पद और पुत्र के पद के बीच में। Fatherhood in the serpent, और पिता का जो पद जो सर्प के अंदर में था, सर्प एक पिता करके। The mystery as he goes into the reptile kingdom, और वो भेद जो कि वो अब उस रेंगने वाले जंतु के राज्य में चला जाता है। But now sonship in Cain, लेकिन अब वो पुत्र का पद जो काइन के अंदर में आया। So what happens is the stage act change. तो फिर अब क्या हो रहा है कि वो नाट्यशाला के अंदर में जो स्टेज के ऊपर जो एक्ट है वो बदल रहा है। It changed from fatherhood, और वो पिता के पद से बदल रहा है दृश्य, into sonship, अब वो पुत्र के पद में बदल रहा है। So as father he approached Eve, और एक पिता होने के नाते वो हवा के पास आया। But as son, और एक पुत्र होने के नाते, he approaches Eve's daughter. अब वो हवा की पुत्रियों के पास आया। And from there, you begin to get what we call genetic mutation. और वहां से अब वो शुरुआत हो गई जिसे हम कहते हैं कि वो जीवाणु का परिवर्तन, उत्परिवर्तन। Amen. The condescension of genetic engineering. और अब वो जीवाणु का जो इंजीनियरिंग है उसका वहां हो जाना, उसका निचला रूप होना। Not only out in the animal kingdom, वो केवल बाहर जीव जंतु के राज्य में ही नहीं। But the mystery is the animal gene is locked up in human flesh. लेकिन अब भेद यह है कि जो मन जंतुओं का जो जो जीवाणु है उसका भेद जो है वो मनुष्य के अंदर में लॉकअप है। Of which Brother Branham said that Cain was a human beast. और जिसके बारे में भाई ब्रैनम ने कहा कि काइन जो है वो एक मनुष्य पशु है। Animal locked up in human bodies.
और पशु जो है एक मनुष्य के शरीर के अंदर में छुपा हुआ है. And when that took place, it began to tamper with the human DNA. और जब वो घट गया तब वो जो है मनुष्य का जो डीएनए क्रम है उसको साथ उसको बिगाड़ने लगा. Man would not have been in his original condition anymore. अब मनुष्य जो है अपनी मूल स्थिति में और अधिक रह नहीं पाया. In the sense of elements, he looked like 100% man. और ऐसे तत्व के रूप में अगर कहें तो वो 100% मनुष्य लग रहा था. But he is degenerating man. लेकिन अब वो निचली स्थिति में जाता हुआ घट रहा है मनुष्य है. Why is he degenerating? क्यों वो अब घट रहा है नीचे को जा रहा है? Because the sequence of his DNA had been tampered with. क्योंकि उसके डीएनए का जो क्रम है उसे खराब करा गया है. And all that had a birthplace in Genesis chapter 3. और उन सब का जिनका की वहां पर जन्म का स्थान है उत्पत्ति तीसरे अध्याय में. So the dispensation of the fatherhood, which is the serpent, तो फिर वो पिता का पद का समय जो कि सर्प में था, that is over with. Yes. वो तो पूरा हो गया. Now he goes into sonship. और अब वो पुत्र के पद में जाता है. As he goes into sonship, जैसे कि वो पुत्र के पद में जाता है, now Cain begin to prevail upon the earth. और तब आइन जो है पृथ्वी के ऊपर में ऐसे बढ़ने लगता है, उसमें अधिकार करने लगता है. And the prevailing force of Cain is seen in Genesis chapter 4. और उत्पत्ति चौथे अध्याय में उस कायन की जो सामर्थ्य है उसके अधिकार करने की वो देखा गया है. Cain prevail and climax in Genesis chapter 6. और उत्पत्ति छठे अध्याय में केन का जो बढ़ना है वो उत्पत्ति छठे अध्याय में उसके चरम सीमा में पहुंच जाता है. When the DNA sequence becomes so contaminated, और जो डीएनए का क्रम है इतना अधिक दूषित हो जाता है तब तक man is becoming weaker and wiser. और मनुष्य जो है वो तो बहुत ही कमजोर हो जाता है और लेकिन बहुत बुद्धिमान होने लगता है. They becoming more famous, more popular upon the earth. और वो पृथ्वी में बड़े यश को प्राप्त करने वाले बन जाते हैं, बहुत ज्यादा जाने पहचाने बन जाते हैं. And Genesis chapter 6, और उत्पत्ति छठे अध्याय में what we are seeing, हमने क्या देखा है? Man wiser, मनुष्य बुद्धिमानी में बढ़ा. Man more intelligent, मनुष्य बहुत ही ज्ञानवान बन गया. Man renowned or popular, famous, मनुष्य बहुत ही जाना माना बन गया, बहुत ही यश प्राप्त हो गया. एंड मैन हैज बिकम लाइक डायनासोर्स, और मनुष्य जो है डायनासोर्स के समान बन गए. जायंट्स अपॉन द अर्थ इन दोज डेज, बड़े दैत्य रूप में जो उन दिनों में पृथ्वी के ऊपर थे. व्हेन द लॉर्ड सॉ दैट जीन पूल, ही केम डाउन एंड डिस्ट्रॉयड द एंटायर अर्थ. जब परमेश्वर ने उस जीवाणु के ऐसे कुंड को देखा तो वो आकर पृथ्वी को नाश करने लगा. When the Lord saw the contamination of gene in Genesis chapter 6, और जब परमेश्वर ने उत्पत्ति छठे अध्याय में उन जीवाणु के दूषण को देखा, दूषित होने को देखा, he said, my spirit shall not always strive with man. उसने कहा कि मेरा आत्मा मनुष्य के साथ हमेशा झगड़ा नहीं करता रहेगा. Because they too are flesh also. क्योंकि ये तो शरीरी हैं, मांसी हैं. What kind of a flesh? किस प्रकार का शरीर, कैसा मांस? Not the Adamic standard before the fall. आदम के गिरने से पहले जो आदम का स्तर था उस तरीके का नहीं. But a contaminated flesh in Genesis chapter 6. लेकिन उत्पत्ति 6 में जो दूषित शरीर है, दूषित मांस है, वो the Lord don't want to have any part with it anymore. परमेश्वर अब इसके साथ कुछ भी अपना भाग नहीं रखना चाहता है. So he renovated the entire planet Earth. तो उसने पूरा पृथ्वी को, पूरे पृथ्वी ग्रह को वो कर दिया. And give us Noah, his three sons, his daughter, and his wife. और हमें नोहा को दिया और उसके तीन पुत्र दिया और उसके उसकी पत्नी को दिया, उनकी बहू को दिया. So three sons, three daughter-in-laws, and his wife going to the new civilization. तो तीन पुत्र, तीन बहुएं और वो और उसकी पत्नी उस उसके जरिए से, उस नाव के जरिए से नई सभ्यता में जाएंगे. So what are we seeing happening in the genetic history? तो हम इस जीवाणु के इतिहास में क्या बातों को देख रहे हैं? The Genesis history is telling us. और उत्पत्ति का इतिहास हमें बता रहा है. That the impersonator is not producing life.
कि जो नकल करने वाला जो अभिनय करके वहां पर आने वाला है वो जीवन को दे नहीं पा रहा है बट ही इज टेकिंग लाइफ लेकिन वो जीवन को ले रहा है नॉट बाय सडन डेथ और वो अचानक मृत्यु के साथ नहीं नो सर नॉट बाय सडन डेथ नहीं श्रीमान तुरंत मृत्यु आ जाए उसके द्वारा नहीं बट ही स्लोली बिगिन टू किल द ह्यूमन रेस लेकिन वो धीरे धीरे मनुष्य वंशावली को पूरी तरीके से मार रहा है And we have seen that in 6,000 years now. और हमने 6,000 सालों में पीछे देखा इस बात को. Our adversary is a very patient fellow. हमारा विरोधी जो है बड़ा संयमी व्यक्ति है. It took 6,000 years to bring the world into the condition it is in right now. और जिस स्थिति में आज संसार है इसमें 6,000 साल लगे इस स्थिति में लाने के लिए. Who is he? An impersonator. वो कौन है? वो तो एक नकलची है. The Lord took 6 days to construct the planet Earth. परमेश्वर ने 6 दिन लगाए इस पृथ्वी ग्रह को बनाने के लिए. One day is like 1,000 years. एक दिन तो 1,000 साल के समान है. The devil took 6,000 years to do the same thing in the opposite. और शैतान ने उसके विपरीत काम करने के लिए 6,000 साल लगाए. This age that we are living in. इस युग में जिसमें हम रह रहे हैं आज. But Branham called it according to the book of Corinthians. भाई ब्रैनम उस कुरिन्थियों की पुस्तक के अनुसार उसके अंदर में कहते हैं Satan's Eden. शैतान का ये आदन. What Lucifer did in 6,000 years. लूसीफर ने 6,000 सालों में वो क्या किया पहले? He had been impersonated the creative authority of God. वो परमेश्वर की जो सृष्टि करने का जो अधिकार है उसकी वो नकल कर रहा था. And in this 6 day. और इन छठे दिन में What has he done? उसने क्या किया? He had made his man. उसने अपना वो बना लिया. Who is his man? उसका मनुष्य क्या है? उसका आदमी क्या है? It is the beast in its perfection. वो तो वो पशु है जो अपने सिद्ध रूप में है. Let he that have wisdom. Amen. उसे होने दे जिसके पास बुद्धि है. Count the number of the beast. उस पशु का संख्या को गिन ले. Because in this 6 day, क्योंकि इस छठे दिन में, it is the number of a man. क्योंकि ये तो एक मनुष्य का संख्या है. So in 6,000 years, तो 6,000 साल में, the beast has become as a man. एक पशु जो है, वो पशु जो है एक मनुष्य जैसा बन गया. By what method? किस तरीके से बना? Tampering slowly with the genetic process. और उस जीवाणु की जो क्रिया है उसको खराब करते रहने के साथ साथ धीरे धीरे खराब करने के द्वारा. What do we have in the earth today? आज पृथ्वी में हमारे पास है क्या? Think about what Brother Branham said. सोचिए भाई ब्रैनम ने क्या कहा. Brother Branham said in 1923. भाई ब्रैनम ने 1923 में कहा. He was 14 years old. वो 14 साल के थे. He got shot in his leg and he almost like died on his bed. वो अपने पांव में गोली लग गई थी उनके और वो बिल्कुल अपने मरने के हालत में थे बिस्तर में. In that horrible experience that he had been suffering from, उस भयानक स्थिति में जिससे वो तकलीफ से गुजर रहे थे उस समय, he said he went to the regions of the loss. और उसने कहा कि वो ऐसे जो खोए हुए हैं उस जगह में उस स्थान में वो गिर चला गया वहां तक. And what did he see? और वहां पर उसने क्या देखा? He saw a horrible, haunted affair in the fifth dimension. और वहां पर उस पांचवें आयाम के अंदर में भयानक और दुखी और ऐसी तकलीफदाह स्थिति को देखा. When he came back to earth, और जब वो पृथ्वी में वापस लौट के उस जगह से आया, Oh God, let it be that not even my enemy will go in a place like that. उसने कहा, ओ प्रभु ये होने दे कि मेरा इवन दुश्मन भी ऐसे स्थान में कभी जाए नहीं. Brother Branham was not expecting this to happen. और भाई ब्रह ऐसी अपेक्षा नहीं रखे होते कि ऐसी बात घटेगी. But 40 years later, लेकिन 40 साल के बाद, in 1963, और 1963 के अंदर में, in the month of October, अक्टूबर के महीने में, he went into J.C. Penney store. वो J.C. Penney store के अंदर में गए. His wife was shopping. और उसकी पत्नी वहां पर खरीद फरोख्त कर रही थी. And he was sitting there waiting by the escalator for his wife to finish up. और वो वहां पर एस्केलेटर के बगल में वहां पर इंतजार कर रहे थे ताकि उनकी पत्नी को बंद करे. और यहाँ पर भाई ब्रैनम कहते हैं, He said, in a moment, time my life changed.
और उसने कहा कि एक ही क्षण में मेरा जीवन बदल गया. He said because coming up that escalator. उसने कहा कि उस एस्केलेटर में जो सीढ़ी है बिजली वाली से चलने वाली, उस पर he saw coming up the escalator. वहां पर वो उस सीढ़ी में से विभिन्न विभिन्न प्रकार के लोग ऊपर को चढ़कर आ रहे थे. Suddenly he was changed. अचानक वो बदल गया. When he saw a Spanish woman coming up the escalator. जब उसने देखा है कि स्पेन की युवती उस सीढ़ी में से चढ़ते हुए आ रही है. With all the paint in her face, her eyes like a cat one. और वो अपने पूरे चेहरे को मेकअप लगाए हुए है, पेंट किए हुए है, और उसकी आंखें जो है बिल्ली के समान ऐसे बनाई हुई है. All her funny looking hair style and all the paint and all the funny clothes that she have on. और बिल्कुल मजाकिया किस्म के ऐसे बालों के तरीके बनाए हुए और ऐसे कपड़े पहने हुए. But Branham said instantaneously I was changed. और भाई ब्रैनम ने कहा उसी क्षण में बदल गया. Why? क्यों? He said because I saw that before. क्योंकि मैंने उसने कहा कि क्योंकि इस बात को मैंने पहले देखा है. When he began to calculate. और जब वो ऐसे सोचने लगा कब देखा. He went back 40 years in 1923. और वो 40 साल पहले की 1923 में चला गया. He said that is the exact woman that he saw in hell. उसने कहा कि उसने बिल्कुल ठीक वही स्त्री को उस नरक के अंदर में देखा. What is she doing in a body of flesh in Jesse Penny store? अब वो जेसी पेनी स्टोर में इस शरीर में देह धारण करके कैसे आई है? This is the sixth day. और ये तो छठा दिन है. Amen. Beast has taken human form. और जो पशु है उसने मनुष्य रूप को पूरी तरीके से ले लिया है. Genetic sequence had been slowly changing. और जीवाणु का जो क्रम है धीरे धीरे बदलता गया है. And brought it into the age that we are living in. और ऐसे युग में आया है जिस युग में आज हम रह रहे हैं. So look at where climax in now. और अब देखिए हम यहाँ पर उस चरम सीमा में पहुंच गए हैं. COVID-19 is a SARS virus. और COVID-19 जो है SARS विषाणु है. It is an animal disease. और ये एक जीव जंतु से आई हुई बीमारी है. If it's an animal disease. और अगर ये जीव जंतु की बीमारी है. What is it doing in human bodies? तो मनुष्य के शरीर के अंदर में ये बीमारी क्या कर रही है? It could not have done it before in centuries before. और ये तो शताब्दी पहले ऐसा कभी हुआ नहीं था. But in this sixth day. लेकिन इस छठे दिन के अंदर में. It has materialized to the extent. Amen. ये तो ऐसे तैयार होकर आ गया कि ताकि वो मनुष्य रूप में आ जाए, मनुष्य के शरीर में. That it mutates in human body. और ये मनुष्य के शरीर के अंदर में परिवर्तन करता है जीवाणु में. Let us be realistic. और अब इसको वास्तविक तरीके से हम देखें. The reason why an animal virus. क्यों ये कारण क्या है कि जीव जंतु का जो ये विषाणु आया है. Could affect human bodies. कि वो जो मनुष्य के शरीर को प्रभाव डाल दे. It explains that our DNA is mixed up with animal. ये इस बात को साफ साफ कर देता है कि हमारा जो DNA क्रम है वो मनुष्य वो जीव जंतु से मिला हुआ है. But I love how God have his thing plan out. लेकिन मैं प्रेम करता हूँ, प्रभु का धन्यवाद करता हूँ कि किस प्रकार से उसने अपनी योजना को बनाया है. In a climatic age like the one we are living in right now. ऐसे चरम सीमा में पहुंचने की युग में जिसमें इस वक्त खास हम रह रहे हैं. Where the beast has materialized into human form. जहां पर पशु जो है पूरी तरीके से मनुष्य रूप के अंदर में आ गया है. The Lord promised to give us a body change. Amen. परमेश्वर ने हमें शरीर को परिवर्तन का वायदा दिया है. What is the body change? शरीर परिवर्तन क्या है? To remove the animal chromosomes. Amen. कि वो जीव जंतु से आया हुआ जो गुणसूत्र है, क्रोमोसोम है, these bodies that we live in. इस शरीर में से जिसमें हम रह रहे हैं. So that we could only have our father's chromosome. ताकि हमारे पास केवल हमारे पिता का ही गुणसूत्र हो. What is our father's chromosome? हमारे पिता का गुणसूत्र क्या है? The chromosome of Adam alone. आदम का ही एकमात्र गुणसूत्र हमारे अंदर में हो वो. The body changes to remove animal genetics. और शरीर बदलना उस मनी उस जीव जीव जंतु का जो जीवाणु है उसे हटा देना है पूरी तरीके से. And now we are the sons of God like Adam was a son. Amen. और अब हम परमेश्वर के पुत्र हैं जैसे आदम परमेश्वर का पुत्र. I would like to say this today. और मैं आपको आज ये कहना चाहूंगा. Keep listening to the message of the hour.
आप इस घड़ी के संदेश को सुनते रहिए. Listen to your pastors. आप अपने पास्टर को सुनिए. The ministry of the fivefold in this hour. और इस घड़ी की जो पांच प्रकार की सेवकाई है उसे. By the revelation of scriptures. और वचन के प्रकाशन के द्वारा. Were given that commission. और वो प्राधिकार दिया गया, वो काम दिया गया. The word of the Lord. और प्रभु के वचन के द्वारा. To remove animal gene and put you back into your original conditions. ताकि पशु का जो जीवाणु है उसे हटा दे पूरी तरीके से और तुम्हें तुम्हारी मूल स्थिति में ले आए. Surgical precision work that has been performed on you. और ये तो ऐसे सर्जरी का बहुत ही संकीर्ण काम है जो तुम्हारे अंदर में किया गया है. By the fivefold ministry in your life. प्रकार की सेवकाई के द्वारा. How many can say amen? Amen. So we realize that Brother Branham. तो हम ये इस बात को पहचानते कि भाई ब्रैनम, you know, he said things here and there and everywhere. उसने, आप जानते हैं, उसने कुछ बातों को यहाँ कहा, कुछ बातों को वहाँ कहा, हर जगह कुछ न कुछ कहा. Word, subtle means come from the Hebrew word maha. और जब उसने कहा वो शब्द subtle और उसका मतलब है वो शब्द जो है subtle का मतलब है धूर्त का मतलब वो महा शब्द इब्रानी से आया. Having a true knowledge of the principle of life, that is the serpent. वो तो सर्प है जो से कि जीवन के जो सिद्धांत का सच्चा ज्ञान है. Amen. This is what we had been seeing in the history of our Bible. और हमारी बाइबल के इतिहास में यही बात को हम देखते हुए आ रहे हैं. So we realized there was a climax that took place. तो हम इस बात को पहचानते कि वहाँ पर एक चरम सीमा है जो घटी है. Amen. Look how Brother Branham he came out and he said a few things. आप देखिए भाई ब्रैनम को वो बाहर आए और उन्होंने कुछ बातों को कहा. In the serpent seed and hybrid religion. और सर्प बीज में और दोगला धर्म उस संदेश के अंदर में. Brother Branham goes in into Genesis chapter 3. भाई ब्रैनम तीसरे अध्याय में जाते हैं उत्पत्ति के. He see the serpent there. और उसने वहाँ पर सर्प को देखता है वो. And what no theologian could see inside of Genesis chapter 3. और जो उत्पत्ति तीस अध्याय के अंदर में कोई भी थियोलॉजी पढ़ने वाला व्यक्ति नहीं देख पाता है. Eagle eye of a messenger penetrate the scriptures. Amen. वो उस संदेश वाहक की जो उकाब की दृष्टि है वो उस वचनों के भीतर घुस जाती है. हालेलुया. When his eyes penetrate that scripture. और जो वो जब उसकी अदृष्टि जो है उन वचनों के भीतर घुस जाती है. He is not seeing no fruit in the context of apple and things like these. तो वहां पर कुछ ऐसे प्रकार का फल कि वो कोई सेब है या कोई आड़ू है उस प्रकार से नहीं देखता है. What the prophet is seeing in that scripture. उन वचनों के अंदर में भविष्यता क्या देख रहा है. He is seeing gene. Amen. Yes. उसने जीवाणु को देखा. He is seeing DNA. He is seeing chromosomes. उसने डीएनए को देखा. उसने गुणसूत्रों को क्रोमोसोम्स को देखा. Brother Branham cried out and he said, "The fall in the garden is not afraid. The apple is sex in the garden of Eden." और भाई ब्रैनम चिल्लाकर कहे कि जो उस अदन की वाटिका में गिरावट आई वो सेब खाने से नहीं लेकिन वो सेक्स के कार्य करने के द्वारा हुई. And he show how the serpent had a true knowledge of the principle of life. और उसने इस बात को दिखाया कि किस प्रकार से सर्प को जीवन के सिद्धांत का सच्चा ज्ञान था. He exposes the intelligence of the serpent. उसने उस सर्प के जो बुद्धिमता थी उसके ज्ञान को प्रकट कर दिया, बता दिया. By saying that he knew that his seed could and did mix with the human race. और ये कहते हुए कि उसका जो बीज का कोड है, उसका जो लिखावट है, वो मनुष्य जाति की वंश में मिल गया. Have you ever heard any preacher say anything like that before? और क्या आपने कभी किसी प्रचार को इस प्रकार से कहते हुए कभी पहले उससे सुना था? No. It is an eagle penetrating Genesis chapter 3. Amen. ये तो उकाब है जो उत्पत्ति तीसरे अध्याय के वचनों के भीतर घुस रहा है. So he said his seed, the serpent knew his seed could and did mix with the human race. और उसने कहा कि सर्प जानता था उसका बीज जो है उस मनुष्य वंश के साथ कैसे मिल सकता है. Look more than 3000 years later on. आप देखिए 3000 साल बाद भी. When the book of Daniel is written in the time of Esther. जब उत्पत्ति जब दानियल की पुस्तक लिखी गई एस्तर के समय में. Daniel is looking at the colossus of Nebuchadnezzar. और दानियल जो है उस नबुकदनज़र की उस उसको देख रहा है. And in the fourth kingdom, which is the Roman Empire. और उसके चौथे राज्य में जो कि रोमी राज्य है. In the vision, they saw iron and clay mix. उस स्वप्न उस दर्शन में देखा कि जो है लोहा और मिट्टी जो है वो मिल रही है. When Daniel give the interpretation.
और जब दानियल ने उसका अनुवाद किया स्वप्न का, he saw inside of the Roman age, और उसने देखा कि रोमी युग को देखा, how he the serpent, कि किस प्रकार से वो सर्प जो है, will mingle his seed with the seed of men, कि वो अपने बीज को मनुष्यों के बीज के साथ मिश्रण में ला देगा. What is Daniel picking up? Daniel किस बात को दिखा रहा है? The intention of the fall in Genesis chapter 3. और उस उत्पत्ति तीसरे अध्याय की गिरावट का वो आगे की योजना, उस विचार को. How he would mingle his seed with the seed of men. कैसे वो अपने बीज को मनुष्य के बीज के साथ मिश्रित कर लेगा, उसे मिला लेगा. Watch the interpretation. लेकिन अब अनुवाद को देखिए. That makes us rejoice. The interpretation makes us rejoice. Amen. उसका अनुवाद हमें आनंदित कर देता है. Amen. He is saying in the interpretation. और वो उस अनुवाद को कह रहा है. In an age of the Roman Empire. रोमी जाति, रोमी राज्य के समय में. Even though there is a mixture of iron and clay. यहां तक कि वहां पर एक मिश्रण होगा लोहे और मिट्टी का. He said the mystery is. लेकिन उसने कहा कि भेद ये है, will not cleave to one another. वो एक दूसरे के साथ मिले नहीं रहेंगे. They would not cleave to one another. वो एक दूसरे के साथ मिले नहीं रहेंगे, एक they नहीं होंगे. Will be remain separated. वो हमेशा अलग अलग ही रहेंगे. And inside of a rapture age, और रैप्चर के युग के अंदर में, God vindicates. परमेश्वर इस बात को दिखाता है, that he will separate in your body and my body, कि वो yes. मेरे शरीर और आपके शरीर को अलग कर देगा, in a body change, और शरीर के परिवर्तन में, he will separate the serpent seed from Adam's seed. और आदम के बीच को अलग अलग कर देगा. Our body change would be the Adamic standard. हमारा जो शरीर परिवर्तन होगा वो अब आदम के स्तर का हो जाएगा. The mystery is it would not cleave to each other. और वो भेद ये है कि वो एक दूसरे के साथ अलग मेल नहीं खाएंगे. वो we might be getting older. और हम बूढ़े हो सकते हैं. We might be aging. हम अब ऐसे उम्र में बढ़ सकते हैं. Wrinkles might be coming in your skin. आपकी right. चमड़ी में झुर्रियां आ सकती हैं. But there is a deep in you. You want to be young again. Amen. लेकिन आपके अंदर एक गहराई है, आप फिर से जवान होना चाहते हो. Youth calling for youth. और वो तो जवान जो है जवान को भुला रहा है. Amen. Yes, say amen. Is youth calling for youth. और वो तो जवान जो भीतर है वो जवान को भुला रहा है. Amen. And there's a youth in you here. There's a youth in you outside there. और वहां पर एक जवान तुम्हारे भीतर है और एक जवान बाहर है. आपका थियोफेनिस की गवाही दे रहा है. That you yes. are going back to your youth again. Amen. कि आप अपनी जवानी को वापस लौट रहे हो. Glory. Thank you. How many could say amen? Amen. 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 So we want to kind of condescend a little bit more here now. और इसमें हम और नीचे आना चाहते हैं, उतरकर. We want to observe the secret that follows genes. और हम उस भेद को देखना चाहते हैं कि जो जीवाणु के पीछे चल रहा है. Or if you prefer, I'll use your DNA or chromosomes. और वो उस आपके डीएनए और उन क्रोमोसोम्स के अंदर में, गुणसूत्र के अंदर में. Hear the statement very carefully. If you have any scientific mind, they will understand. और आप इस वक्तव्य को बड़े ध्यान से सुनिए. अगर आपका दिमाग वैज्ञानिक है तो आप इसे समझ पाओगे. A germ can sleep or be benign or inactive in the blood system. एक जीवाणु जो है आपके खून के अंदर में, खून के भीतर में ऐसे एक उदार सा पड़ा रह सकता है. So a germ could sleep in your bloodstream for many years. एक जीवाणु जो है बहुत सारे सालों तक आपके खून के अंदर में ऐसे सोते हुए रह सकता है. It could sleep there for 10 years. वो 10 साल तक वहां सोया हुआ रह सकता है. It could sleep there for 7 days. और वो हो सकता है कि और अधिक साल तक. It could sleep there for 14 days. और वो 7 दिन तक सोया रह सकता है, 14 दिन तक सोया रह सकता है. It could sleep there for 49 days. और वो वहां 49 दिन तक सोया रह सकता है. It could sleep there for 100 years. वो वहां 100 साल तक सोया रह सकता है. It could sleep there for 400 years. वो 400 साल तक सोया रह सकता है. It could sleep there for 600 years. वो 600 साल तक सोया रह सकता है. But it will move with the bloodline. लेकिन वो उस लहू की धारा के साथ चलेगा. From generation to generation.
एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में, दूसरी पीढ़ी से तीसरी पीढ़ी में. You know, it have some disease, you could find it in a family. और आप जानते हैं कि कुछ बीमारियों को आप पूरे परिवार के अंदर में पा सकते हो हर पीढ़ी में. And when the person is diagnosed with whatever the disease might be, और एक व्यक्ति जिसको ये पहचान होती कि इसमें ये बीमारी है, चाहे कोई भी बीमारी क्यों ना हो, family have it. और तुरंत ही उसके अगले वंश में किसी को तुरंत नहीं हो जाता है वो. You check two generation backwards, they don't have it. और दो पीढ़ी पीछे को आप अगर चेक करेंगे तो वहां पर किसी को मिलेगा वो बीमारी. As you keep going back, लेकिन जैसे आप पीछे पीछे की तरफ जाते रहे पीढ़ियों में, that was war in one of your great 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 grandparents. वो तो उनका पीछे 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 किसी दादा के अंदर में. What had happened there? वहां पर क्या घटा? The germ slept in the bloodline. वो जो जीवाणु लहू की धारा के अंदर में सोया हुआ था. The word scientist does use is benign. और जो वैज्ञानिक लोग इसके लिए शब्द इस्तेमाल करते हैं benign, मतलब वो उदार सा पड़ा. The germ was benign in the bloodstream. वो जीवाणु जो है लहू की धारा के अंदर में उदार पड़ा हुआ है, शांत पड़ा हुआ है. For hundreds of years, but mutates in another era. लेकिन सौ सालों तक ऐसे पड़ा है, लेकिन किसी और उस पीढ़ी में वो वहां पर परिवर्तित होने लगता है. Amen. Let us look at something here. अब हम यहां पर कुछ को बात को देखें. You know, shallow minds does have confusion with scriptures. और आप जानते हैं कि जो उथले दिमाग हैं, वो वचनों के साथ गड़बड़ी में पड़ जाते हैं. But deep minds don't ever have confusion with scriptures. जो गहरे दिमाग हैं, वो वचनों के साथ कभी भी गड़बड़ी में नहीं पड़ते हैं. Because the Bible is the profound intelligence of God. Amen. क्योंकि जो बाइबल है वो परमेश्वर की ऐसी बुद्धिमता की पुस्तक है. And it don't take an ordinary mind to find the mind of God in scriptures. तो इसमें एक साधारण दिमाग को कि परमेश्वर के विचारों को उन वचनों में ढूंढ पाए वो education. मैं अब शिक्षा वाले दिमाग के बारे में नहीं कह रहा हूं. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट इंटेलिजेंस. और मैं वो ज्ञान जो शिक्षा से आता है उस बुद्धिमत्ता के बारे में नहीं कह रहा हूं. आई एम टॉकिंग अबाउट रिप्रेजेंटेशन. आमीन. लेकिन मैं उस बारे में बात कर रहा हूं कि किस बात का प्रतिनिधित्व यहां पर किया जा रहा है. सो वी गो इनटू जेनेसिस चैप्टर 6 टू प्रूव दिस पॉइंट. तो हम उत्पत्ति छठे अध्याय में जा रहे हैं ताकि इस पॉइंट को हम यहां पर सिद्ध कर बता दें आपको. अकॉर्डिंग टू जेनेसिस चैप्टर 6, उत्पत्ति छठे अध्याय के अनुसार, रिमेंबर दिस डायनासोर लाइक मेन इन जेनेसिस चैप्टर 6. उत्पत्ति छठे अध्याय में याद रखें, ये मनुष्य डायनासोर्स के समान थे. ऑफ विच द बाइबल कॉल जायंट्स ऑन द अर्थ इन दोज डेज. जिन्हें बाइबल कहते हैं कि उन दिनों के अंदर में बड़े दैत्यनुमा मनुष्य. इट वॉज अ जेनेटिक पूल इन जेनेसिस चैप्टर 6 दैट प्रोड्यूस जायंट्स. ये तो उत्पत्ति छठे अध्याय के अंदर में ऐसे जीवाणुओं का एक कुंड था. When people try to give answers to scriptures, जब लोग इन वचनों का उत्तर देने की कोशिश करते हैं, without knowing the mind of God, बिना परमेश्वर के दिमाग को समझे हुए, you just hear all kind of theories concerning Genesis chapter 6. वो हर प्रकार की जो ऐसी परिभाषा है जो उत्पत्ति के बारे में दिया गया है उसको समझने की कोशिश करते हैं. You have great, great, great theologians. आपके पास बड़े बड़े थियोलॉजी से पढ़े हुए लोग हैं. गो इनटू जेनेसिस चैप्टर 6. उत्पत्ति छठे अध्याय में वो जाते हैं, उसे पढ़ते हैं. They said that angels pressed their way into flesh. और वो कहते हैं कि जो स्वर्गदूत थे वो इस प्रकार से शरीर धारण किए. They came and lived with women. और वो आकर औरतों के साथ, स्त्रियों के साथ रहे. And it produced giants in the days of Noah. और उन्होंने नोहा के दिनों में दैत्यनुमा मनुष्यों को पैदा किया. That is just a shallow mind trying to get answers. ये तो केवल उथले दिमाग है जो उत्तर ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं. Using education to try to figure out Bible. जो कि शिक्षा का इस्तेमाल करके बाइबल की बातों को समझ पाने की कोशिश कर रहे हैं. Totally in error. ये तो बिल्कुल गड़बड़ी में होगा. Brother Branham condemned that. भाई ब्रैनन ने इस बात को गलत कहा. Amen. Now watch what happened in Genesis chapter 6. देखिए उत्पत्ति 6 अध्याय में क्या घटा है. The giants die in Genesis chapter 6. उत्पत्ति 6 अध्याय में वो दैत्य लोग जो हैं वो मर गए. By the flood. उस बाढ़ के द्वारा. But there is a mystery locked up in the bloodline. लेकिन वहां लहू की धारा के अंदर में एक भेद छुपा हुआ था.
Amen. There's a mystery locked up inside the bloodline. वहाँ पर लहू की धारा के अंदर में उस वंश लहू के अंदर में वो भेद छुपा हुआ है. All the giants died in Genesis chapter 6. उत्पत्ति 6 अध्याय में सारे दैत्य मर गए. But 600 years later. लेकिन 600 साल के बाद. Right. Then Genesis chapter 6. और उत्पत्ति 6 अध्याय. We are for another time seeing giants on the earth. और फिर से हम देखते हैं कि दूसरे दैत्य वहाँ पर हैं. Now just think deep now. अब इसमें गहरे बात को सोचिए, गहराई से सोचिए. Who came across in the flood? और बाढ़ में से होकर कौन गुजरा? Not Noah, a giant. और कोई नोहा दैत्य होकर नहीं गया. Not Shem, Ham and Japheth, giants. शाम, हाम और जापेत नहीं गए दैत्य बनकर. Not three daughter-in-laws who are giants. तीन बहुएं दैत्य होकर नहीं गुजरी. Not Noah's wife who is a giant. नोहा की पत्नी दैत्य होकर नहीं गुजरी. There was not giants coming across in the flood. और कोई भी दैत्यनुमा मनुष्य वहां उस बाढ़ को से गुजरा नहीं. But 600 years later, लेकिन 600 साल के बाद, when spies were sent into the land of Palestine, और जब फिलिस्तीन देश के अंदर में जासूसों को भेजा गया जासूसी करने के लिए, when they came back, they saw the sons of Anak there. और जब वो वहां से वापस लौटे, उन्होंने एनाक के पुत्र को देखा, who were giants in the earth. और जो कि पृथ्वी में उस समय में दैत्य थे. The question is, प्रश्न ये उठता है, if the giants die in Genesis chapter 6, अगर छठे अध्याय उत्पत्ति के दैत्य लोग मर गए, how 600 years we find them mutated again? अब 600 साल के बाद फिर से हम वहां पर कैसे उनको ऐसे परिवर्तित रूप में दैत्य के रूप में पाते हैं? Look at the book of Deuteronomy chapter 3. You can write it down. व्यवस्था विवरण उसके तीसरे अध्याय में आप इसे लिख सकते हैं, उसे देख लीजिए. Verse 11, the Bible said. और उसके 11वें पद में बाइबल कहती है. That the king of Bashan, whose name is Og. और उस बाशान का जो राजा है, जिसका नाम ओग है. He was sleeping on a bed that is 13 feet long. जो कि उस खाट में सोया था, जिसका 13 फीट की लंबाई थी. He was a giant. वो एक दैत्यनुमा था. His bed was 13 feet long. उसका जो खाट थी वो 13 फीट लंबी थी. Maybe bigger than your bedroom. वो हो सकता है कि आपके बेडरूम से भी लंबा हो. His bed was 13 feet long, 5 feet 8 inches wide. और उसका जो खाट था 13 फीट लंबा और 5 फुट 8 इंच चौड़ा था. The giants die in Genesis chapter 6. और जो दैत्य लोग थे वो तो उत्पत्ति 6 अध्याय में मर गए थे. But their germ was locked up in the bloodline. Amen. लेकिन उनका जीवाणु जो है वो खून की धारा के अंदर में बंद था. Amen. I just want to do a little observation in scripture here. और मैं यहाँ पर वचनों में कुछ ध्यान देना चाहता हूँ. You know, Enoch made the rapture. आप जानते हैं, हनोक रैप्चर में चला गया. You know, and Abraham went into that age as it was in the days of Noah. और भाई ब्रैनम उस युग में गए और कहा कि जैसा नोहा के दिनों में हुआ, so shall it be in the days of the coming of the Son of Man. तो वैसा ही मनुष्य के पुत्र के आने के दिनों में होगा. So we are living in that day today. तो आज हम उस दिन में रह रहे हैं. Right? But Abraham said, और भाई ब्रैनम ने कहा, Enoch is a bride type. और इनोक जो है दुल्हन का एक प्रतीक है, प्रकार है. Enoch makes the rapture. और इनोक रैप्चर में चला जाता है. Why? क्यों? Because he was perfect. क्योंकि वो सिद्ध था. He walked with God. He was not. God took him. और वो परमेश्वर के साथ साथ चलता रहा और परमेश्वर उसे उठा ले गया. He was perfect. वो सिद्ध था. But Abraham said, भाई ब्रैनम ने कहा, Noah was a type of the foolish virgins. नोहा जो है एक मूर्ख कुमारियों का एक प्रतीक है. But watch the secret lying in scriptures. लेकिन आप देखें इन वचनों के अंदर में जो भेद भरी बात है. The Bible also said, बाइबल ने यह भी कहा है, in Genesis 6 verse 9, उत्पत्ति 6 उसके 9वें वचन में, that Noah was a perfect man in his generation. कि नोहा जो था अपनी पीढ़ी में एक सिद्ध मनुष्य था. Okay, let us say something. अब देखिए, अब इसमें कुछ हम कहें. If perfection take Noah, Enoch in the rapture. और अगर सिद्ध रूप जो है एनोक को उठाए ले जाने में चला गया. Perfection took Enoch in the rapture.
और वो सिद्धता जो है एनोक को उठा लिया गया. Why did not Noah also make the rapture? He was perfect. तब नोहा फिर रैप्चर में क्यों नहीं गया? क्योंकि वो तो जबकि वो तो सिद्ध था. That word is not perfect in the context of Enoch's perfection. अब वो शब्द जो सिद्धता का नोहा के लिए इस्तेमाल किया गया है, वो शब्द एनोक के लिए जो शब्द इस्तेमाल किया गया है, उससे मेल नहीं खाता, उसके रूप में नहीं है. That word perfect in Genesis 6:9. और वो उत्पत्ति 6:9 में जो वचन सिद्ध करके दिया गया है, सिद्ध शब्द. It comes from a Hebrew word tamim. और वो एक इब्रानी भाषा के शब्द से आता है tamim. That mean having a pure bloodline. उसका अर्थ यह है कि एक शुद्ध लहू की धारा लिए हुए. So what the word is showing concerning Noah? तो यहाँ पर नोहा के बारे में वचन क्या बता रहा है? That he has connection with a pure bloodline, which is Adam's bloodline. कि उसका कनेक्शन, उसका संबंध जो है आदम की लहू की धारा के साथ है. But the bloodline was contaminated. लेकिन वो लहू की धारा दूषित हो गई थी. I want to show you a scripture here, Brother Branham talk about. All right. मैं आपको एक वचन दिखाना चाहता हूँ जिसको भाई ब्रानम ने बताया है. All right. Look at what Brother Branham is saying. देखिए भाई ब्रानम क्या कह रहे हैं. All right. This is taken from the seventh seal message. All right. और अब ये जो वक्तव्य है वो लिया गया है सातवें मुहर का संदेश के अंदर में से. Watch this carefully. I just want to read this quote for you. आप इसे ध्यान से देखिए, मैं आपके सामने इस वक्तव्य को पढ़ना चाहता हूँ. All right, it is page 85. और वो 85वें पेज के अंदर में है. All right, page 85 in the bridge message, seven seal message. All right. और वो नियम का टूटना, वो फासला या दरार पड़ना उस संदेश के अंदर में साथ में. Watch the intelligence of the Holy Spirit in the prophet. आप देखिए पवित्र आत्मा का ज्ञान को भविष्यवक्ता कहता है. The prophet said in paragraph 111. भविष्यवक्ता 111 पैरा के अंदर में कहता है. Abraham said, "Now what happened?" अब वो कहता, भाई ब्रह्म कहता, अब क्या हुआ? He said, "The polluted seed of Adam has polluted and absolutely destroyed the land." उसने कहा कि आदम का जो दूषित बीज है, उसने पूरी तरीके से वो भूमि को बर्बाद कर दिया. Now stop and think something here now. अब यहाँ पर कुछ बात को मैं कह रहा हूँ. But Abraham is saying. भाई ब्रानम कह रहे हैं, the polluted seed of Adam, आदम का दूषित बीज ने. What is the polluted seed of Adam? आदम का दूषित बीज क्या है? Remember, Adam was in his original creation. याद रखिए, आदम तो उसके मूल सृष्टि में था. But the prophet is saying, लेकिन भविष्यवक्ता कह रहा है, Adam has a polluted seed, कि आदम का एक दूषित बीज है. He said the polluted seed of Adam has polluted absolutely and destroyed the land. उसने कहा कि आदम का दूषित बीज ने पूरी तरीके से इस दूषित करने के द्वारा नाश कर दिया पृथ्वी को. Do you know the Bible says that? क्या आप जानते हैं बाइबल इस बात को कहती है? And because that he has did this, और क्योंकि उसने ऐसा किया है, the polluted seed of Adam, आदम का दूषित बीज, God will destroy them. परमेश्वर उन्हें नाश कर देगा. Now just stop and think about that. अब यहाँ पर रुक कर जरा सोचिए. God will destroy the polluted seed of Adam. परमेश्वर आदम के दूषित बीज को नाश कर देगा. What is the prophet explaining here? भविष्यवक्ता यहाँ पर किस बात को समझाने की कोशिश कर रहा है? Explains that you and I could go now in Genesis 6 and understand. वो समझाता है कि मैं और आप अब उत्पत्ति 6 अध्याय में जा सकते हैं और उस बात को समझ सकते हैं. Sons of God. कि मनुष्य परमेश्वर के पुत्र. Saw the daughters of men. उन्होंने मनुष्यों की पुत्रियों को देखा. But Abraham says sons of God and the sons of Adam. और भाई ब्रानम कहते हैं कि जो परमेश्वर के पुत्र हैं वो आदम के पुत्र हैं. Daughters of men and the daughters of Cain. और मनुष्य की जो पुत्रियां हैं वो कैन की पुत्रियां हैं. Amen. Hear what but Abraham is saying. और यहाँ पर भाई ब्रानम कहते हैं, polluted seed of Adam, God will destroy them. आदम के दूषित बीज को परमेश्वर उन्हें नाश कर देगा. Just like he did in Genesis chapter 6. उसी प्रकार से जैसे उसने उत्पत्ति 6 अध्याय में नाश किया. Sons of God. परमेश्वर के पुत्र. Sons of Adam. आदम के पुत्र. Were destroyed in the flood. वो बाढ़ में नाश हो गए.
Amen. I want to ask a question. मैं आपसे प्रश्न पूछना चाहता हूँ. What makes a son of God a polluted seed of Adam? किससे एक मनमेश्वर के पुत्र को आदम का एक दूषित बीज बना देता है? You mean you could come down from Adam's history? और इसका मतलब है कि आप आदम के इतिहास को नीचे देखते हुए आएं. And be polluted in your body? और अपने शरीर में फिर आप यहाँ पर जब आ गए हैं तो अपने शरीर में दूषित हो जाएं? Let us explain that just for a few minutes. इसे थोड़े समय के लिए आप इसे समझाएं हैं. Remember. याद रखिए. Adam should have had children, but by the spoken word, which is the original seed. आदम के बच्चे होने चाहिए थे उसके बोले हुए वचन के द्वारा जो कि मूल बीज है. He should have never had children like animals. उसके पास उस प्रकार से बच्चे कभी ना होते जैसे कि पशुओं के होते हैं. पशु will have children by the spoken word. वो तो बोले हुए वचन के द्वारा बच्चे होते. Just like how God spoke the word and created the first, second, third, fourth, fifth, sixth day. और जैसे कि परमेश्वर ने वचन को बोला और पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, चौथा दिन, पांचवा दिन, छठा दिन सृष्टि किया. Adam will speak the word and create, and you would have been there if there was no fall. आदम वचन को बोलता और आप वहां पर पैदा हो जाते जब अगर गिरावट नहीं हुई होती तो. Because if you are son of God today, you always were a son of God. Amen. अगर आप आज परमेश्वर के पुत्र हैं तो आप हमेशा ही परमेश्वर के पुत्र बने रहे हैं. Called by the spoken word, which is the original seed. आपको परमेश्वर के बोले हुए वचन के द्वारा बुलाया जाता स्पोकन वर्ड के द्वारा. And that is what the message is doing today. और वही बात तो आज वचन संदेश कर रहा है. What is the message? संदेश क्या है? The spoken word. बोला हुआ वचन. What is the message? संदेश क्या है? The original seed. वो मूल बीज है. What are you listening to? आप क्या सुन रहे हो? You are not listening to a man. आप किसी मनुष्य को नहीं सुन रहे हो. You are feeding on the unfailing body word of the Son of Man. आप उसमें से भोजन कर रहे हो जो मनुष्य पुत्र का जो कभी फेल नहीं वाला वचन का शरीर है. How did you get the birth? कैसे आपने जन्म पाया? By the spoken word. बोले हुए वचन के द्वारा. So just like you are born by the word in the message. Absolutely. आप संदेश में बोले हुए वचन के द्वारा जन्म पाए हो. If there was never a fall. और अगर वहां पर कोई गिरावट नहीं हुई होती पहले. You have been born anyhow by the word of God. Yes, sir. आप तो किसी प्रकार से बोले हुए वचन के द्वारा ही पैदा होते. Amen. How many can say amen to that? Amen. Double amen. कितने लोग इसे आमीन कह सकते हैं? Amen. So watch the polluted seed of Adam. तो अब आदम के दूषित बीज को देखिए. The original standard, speak the word. मूल स्तर केवल बोलो वचन को बोलो. But now Adam knew his wife. लेकिन अब तो आदम अपनी पत्नी को जाना. How does Adam know his wife? आदम अपनी पत्नी को कैसे जाना? By the sex act. उस शारीरिक संबंध के द्वारा. The sex act now is the forbidden fruit. और अब वो शारीरिक संबंध जो किया गया उसे तो परमेश्वर ने नहीं करने के लिए उसे रोका गया था उस फल को. All of Adam's son will be born as a polluted seed now. और अब आदम के सारे बच्चे पुत्र जो है वो उस दूषित बीज से पैदा होंगे. We were born wrong. अब हम गलत ही तरीके से पैदा हुए. We born as a polluted seed. हम एक दूषित बीज करके पैदा हुए. But you cannot take away an indestructible germ of life from you. लेकिन वो जो विनाश नहीं किया जा सकता वो जीवाणु जो आपके अंदर में है उसे आप हटा नहीं सकते हो. That germ is representation. वो जीवाणु जो आपके भीतर है वो कहीं का प्रतिनिधित्व यहाँ पर कर रहा है. Yes, sir. Knowledge. और उस पूर्व ज्ञान के द्वारा परमेश्वर के. And that is who you are by the grace of God. और वो परमेश्वर के अनुग्रह से वही तो आप हो. So because of the sex act. तो फिर उस शरीर संबंध के द्वारा. Adam's seed became polluted. आदम का जो बीज है वो दूषित हो गया. How many can say amen to that? कितने लोग उसमें आमीन कह सकते हैं? So, the entire bloodline became contaminated. तो पूरी जो लहू की धारा है वो दूषित बन गई. So when the Bible said that Noah was perfect, तो जब बाइबल कहती है नोहा सिद्ध था, it is talking about he came down the bloodline of Adam. और वो उस बारे में बोल रहा है कि वो आदम से जो जन्मा है उस लहू की धारा से आया. He was a polluted seed of Adam. लेकिन वो आदम का एक दूषित बीज था. Even though he came down a pure descent. और यहां तक कि वो एक बहुत ही शुद्ध वंशावली से आया.
the bloodline is polluted. वो लहू की धारा ही जो है वो दूषित हो गई थी. You notice the first problem that Noah had. और आप ध्यान दीजिए वो पहली समस्या जो नोआ को हुई. After he came across the flood. जब वो बाढ़ में से गुजर के दूसरी तरफ आया. Was a forbidden fruit problem. और वो तो जो फल खाने से रोका गया था वही समस्या तो हुई उसे. Right. He was naked in his tent. वो अपने तंबू के अंदर में नंगा पड़ा हुआ था. Amen. What does that tell you? वो क्या बात को आपको बताता है? Coming a polluted bloodline. वो एक दूषित लहू की धारा में से जन्म होकर आया. He is not a giant. वो एक दैत्य नहीं है. No sir. नहीं सर. His family that came across the flood were not giants. वो उसका परिवार जो उस बाढ़ से गुजर कर दूसरी तरफ आया वो दैत्य नहीं थे. But the giant is locked up in the bloodline. लेकिन वो दैत्य जो है वो लहू की धारा के अंदर में बंद है. And 600 years later, और 600 साल बाद में, they will go into the promised land, वो प्रतिज्ञा के देश के भीतर जाएंगे. And giants 13 feet tall, और ऐसे दैत्यनुमा मनुष्य जो 13 फीट लंबे होंगे, 12 feet tall, 12 फीट के होंगे, that will make Goliath look like a dwarf. वो तो गोलियत को ऐसा दिखाएगा कि वो तो बौना है. You know, Goliath was just 9 feet 6 to 9 inches tall. आप जानते हैं गोलियत तो केवल 9 feet और 6 इंच का ऊंचा था, लंबा था. And when you think about a man sleeping on a bed 13 feet long. और जब आप एक मनुष्य के बारे में कल्पना करेंगे, सोचेंगे कि एक 13 फीट की खाट में सोया हुआ है. Take away 1 foot from that and he's a 12 feet tall man. और उसमें से एक फीट कम कर दीजिए, 12 फीट लंबा मनुष्य. ना करो संता मैं. He is 3 feet taller. He is 3 feet taller than Goliath. वो तो गोलियत से 3 फीट और ऊंचा है. Yes, right. Where was that hidden? वहाँ पर कहाँ वो छुपा हुआ था? The secret is in the blood. और वो भेद जो है लहू के अंदर है. This is why the scripture is saying. इसीलिए वचन कहता है. Without the shedding of blood, there is no remission of sin. कि बिना लहू बहाए पाप को मिटना नहीं है. The problem has always been in the bloodline. हमेशा तो समस्या जो है लहू के अंदर में रही है. समस्या जो है लहू की धारा के अंदर में रही है. Keep your seat belt buckled. I want to take in another place in the scripture. आप अपनी सीट बेल्ट को बांधे रहिए. फिर से मैं एक वचन को आपके सामने लेना चाहता हूँ. Beautiful, beautiful. Amen. Let us go into the book of Genesis, chapter 31. उत्पत्ति की पुस्तक में फिर से जाए और उसके तीसरे अध्याय में. Okay, we'll read chapter 30 first. Let us read chapter 30. 31st अध्याय में जाएंगे. All right. So here is the history concerning Jacob in Laban's land. और यहाँ पर याकूब जो लामान के उस देश में है उसके बारे में इतिहास बता रहा है. So chapter 30 in the book of Genesis, we will read from verse 35. और 31st अध्याय उसके 35th वचन से हम पढ़ेंगे. Amen. Amen. So do you have your Bible? क्या आपके पास अपनी बाइबल है? Those of you who have your Bible, let us see your Bible. Raise your Bible. आप अपनी बाइबल को दिखाएं. Yes, sir. Nice, very nice. I love to see Bibles in church. और मैं पसंद करता हूँ बाइबल को कलीसिया में लोग लाएं. It is tell me that you are student of the word. और ये हमें ये बताता है कि आप वचन के सीखने वाले हो. In this technological age, everybody want to walk with a phone, an iPhone or something like that. ऐसे तकनीकी युग के अंदर में हर एक तो आईफोन लेकर या सब कुछ ऐसे ही गैजेट लेकर चलता है. Walk with your Bible. आप अपनी बाइबल को लेकर चलें. So verse 35. 35वां वचन 30 अध्याय का. And he removed that day the he-goats and the striped and the spotted and all the she-goats and that was speckled and spotted and everyone that had some white in it and all the brown among them and gave them into the hand of his sons. So उसने उसी दिन सब भारी वाले और चित कबरे बकरों और सब चित्ती वाली और चित कबरी बकरियों को अर्थात जिनमें कुछ उजलापन था उनको और सब काली भेड़ों को भी अलग करके अपने पुत्रों के हाथ सौंप दिया. Oh, now this here had happened to be an agreement between Laban and Jacob. और तब ये तो एक सहमति हुई थी लबान और याकूब के बीच में. For possession.
और उस ताकि अपने अपने अधिकार को ले. The agreement is that Jacob would take all the spotted animals. और ये सहमति थी कि जो याकूब है सारे वो जितने भी धब्बेदार हैं उनको ले लेगा. And all the solid colored animals would be Jacob's and Laban and his sons one. और बाकी जो जितने भी उजलेपन वाले हैं वो उस लेबान और उसके पुत्रों के हाथ में सौंप देगा. So verse 36, and he set 3 days' journey between himself and Jacob, and Jacob fed the rest of Laban's flock. और 36वां वचन, और उसने अपने और याकूब के बीच में 3 दिन के मार्ग का अंतर ठहराया, सो याकूब लाबान की भेड़ बकरी को चराने लगा. And Jacob took him rods of green poplar and of the almond and the palm trees and the peel of white streaks in them and made the white appear which was in the rods. और याकूब ने चनार और बादाम और अरमोन वृक्षों की हरी हरी छड़ियां लेकर उनके छिलके कहीं कहीं छिलके उन्हें धारीदार बना दिया ऐसे ही ऐसी कि उन छड़ियों की सफेदी दिखाई देने लगे. And he set the rods which he had peeled before the flocks in the gutters in the watering trough when the flock came to drink that they should conceive when they came to drink. और तब छिली हुई छड़ियों को भेड़ बकरियों के सामने उनके पानी पीने के कठौतों में खड़ा किया और जब वे पानी पीने के लिए आई तब गर्भिन हो गई. So what Jacob is trying to is to affect the psyche of the animals. तब अब याकूब यहां पर क्या करने की कोशिश कर रहा है, वो उस जानवर के दिमाग को असर करने की कोशिश कर रहा है, प्रभावित करने की. हमारी ड्रिंकिंग ट्रफ एंड द ड्रिंक वाटर, ताकि जब वो पानी पीने के लिए वहां पर आए, दे विल बी लुकिंग एट द पील स्टिक्स, द आमंड स्टिक्स एंड स्पॉटेड एंड कॉलर्ड स्टिक्स. और तब वो वहां पर देखें कि वो चनार और बादाम और अरमोन वृक्ष की हरी झाड़ियां जिनके छिलके निकाले गए हैं उनको देखें. व्हेन द मेल लीप अपॉन द फीमेल बिकॉज़ देयर साइकी इज स्पॉटेड. और तब जब जो नर है वो नारी के पास जाए, तब जब उनके दिमाग को असर हो गया है अभी से, he is trying now to get animals that is spotted colors. और तब अब वो कोशिश ये कर रहा है कि वो ऐसे धब्बेदार वाले जानवर ना हो जिससे वो पैदा हो. Watch the scripture and look how Jacob thought he had success. Watch carefully. और वचन को ध्यान से देखिए और देखिए कि किस प्रकार से याकूब यहाँ पर देखा कि वो सफल हुआ है. And the flocks conceived before the rods and brought forth cattle striped, speckled and spotted. और छड़ियों के सामने गर्भिन होकर भेड़ बकरियां धारी वाले, चित्ती वाले और चितकबरे बच्चे जनी. So Jacob thought that amen, I had success. और तब याकूब ने सोचा आमीन, मुझे तो सफलता मिली है. And Jacob did separate the lambs and set the faces of the flocks towards the stripe and all the brown in the flock of Laban, and he put his own flock by themselves and put them not onto Laban's cattle. तब याकूब ने भेड़ों के बच्चों को अलग अलग किया और लाबान की भेड़ बकरियों के मुंह को चित्ती वाले और सब काले बच्चों की ओर कर दिया और अपने झुंडों को उनसे अलग रखा और लाबान की भेड़ बकरियों से मिलने न दिया. So when Jacob thought that his scheme worked, और जब याकूब ने सोचा कि उसका जो योजना है वो तो काम कर गई, his speech or his piece of witchcraft or whatever he did, he feel that it worked. Amen. Thank you, Jesus. उसका वो कार्य करने का वो जादू टोना या जो कुछ भी वो कार्य है, उसने कहा प्रभु तेरा धन्यवाद, ये तो काम कर गया. The angel of the Lord paid him a visit in chapter 31. Now watch chapter 31. 31वें अध्याय में देखिए फिर प्रभु का दूत उससे मुलाकात करता है. And watch genetic mutation. अब आप देखिए जीवाणु में परिवर्तन होना. Verse 10 say, and it came to pass at the time that the cattle conceived that I lifted up my eyes and saw in a dream. और 10वां वचन कहता है भेड़ बकरियों के गर्भिन होने के समय मैंने स्वप्न में क्या देखा कि जो बकरे बकरियां पर चढ़ रहे हैं सो धारी वाले, चित्ती वाले और धब्बे वाले हैं. And behold, the rams which leap upon the cattle were striped, speckled and spotted. कि जो बकरे बकरियों पर चढ़ रहे हैं सो धारी वाले, चित्ती वाले और धब्बे वाले हैं. So the angel is showing Jacob. तब यहाँ स्वर्गदूत याकूब को दिखा रहा है. It have nothing to do with your scheme. ये तुम्हारी योजना के से कुछ नहीं हो रहा है. The male animals that go upon the female.
और वो नर जानवर जो नारी जानवर के ऊपर जाता है, रिमेंबर ही इज टेकन केयर ऑफ लेबन्स सॉलिड कलर एनिमल्स, और आप देखिए कि उसने लाबान के जो जानवर हैं, जो कि काले और चित्ती वाले हैं, उनको अलग करके रखा। His spotted animals is 3 days journey away from there. और उनके उसके जो धब्बेदार और चित्तीदार जो उसके खुद के जानवर हैं, वो 3 दिन दूरी पर हैं। The angel is telling him the males that go upon the female are spotted. और स्वर्गदूत उसे बता रहा है कि जो नर जो है नारी के ऊपर गया, वो जो है धब्बेदार है। Amen. And the angel, watch your scripture. And the angel of God spoke unto me in a dream, saying, Jacob, and I said, Here am I. और परमेश्वर के दूत ने स्वप्न में मुझसे कहा, हे याकूब, मैंने कहा, क्या आज्ञा? And he said, Lift up now thy eyes and see all the rams which leap upon the cattle are striped, speckled and spotted, for I have seen all that Laban do it unto thee. उसने कहा, आंखें उठाकर उन सब मेढ़ों को जो मेढ़ियों पर चढ़े रहे हैं, देख कि वे धारी वाले, चित्ती वाले और धब्बे वाले हैं। I want to ask you a question. और मैं तुमसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ। Amen. All the animals that Jacob is taking care of is solid colored animals. और सारे जो जानवर जिनकी याकूब देखभाल कर रहा है, वो तो धारी वाले हैं। But in a solid colored male. Leap upon a solid colored female. और बिल्कुल सही धारीदार वाले जो बकरे हैं या मेढ़े हैं, वो उस प्रकार के मेढ़ियों के ऊपर चढ़े हुए हैं। But the angel is telling Jacob. लेकिन स्वर्गदूत जो है वो याकूब को बता रहा है, the male that leap upon the female are not solid colored, they are spotted. कि वो जो मेड़े हैं, जो नर हैं, जो नारियों के ऊपर गए हैं, वो सॉलिड कलर के नहीं हैं, बल्कि वो धब्बेदार हैं, चित्ती वाले हैं। What did the angel is looking at? The outside or the inside? अब यहाँ पर स्वर्गदूत क्या देख रहा है? बाहर की तरफ देख रहा है या भीतर की तरफ देख रहा है? The angel is seeing the bloodline. जो स्वर्गदूत है वो लहू की धारा को देख रहा है। Jacob is seeing the outside appearance. याकूब जो है बाहरी दिखावे रूप को देख रहा है। The angel is telling Jacob, और याकूब उस स्वर्गदूत जो है याकूब को बता रहा है, the gene of the spotted colored animal was in the bloodline, कि वो जो जीवाणु जो ऐसे धब्बेदार था, उसका उसके ब्लड लहू की धारा के अंदर में है, but had mutated in this exact time because he see what Laban has done to you. अब उसमें परिवर्तन बिल्कुल इसी ठीक समय में हुआ, देख जो लाबान ने तेरे साथ किया है, ऐसे समय में हुआ। You see how it happened with animals? अब देखिए किस प्रकार से जानवरों के साथ हुआ है। And the angel say, I am the God of battle, where thou anointest the pillar, and where thou vowest a vow unto me. Now arise, get thee out from this land, and return unto the land of thy kindred. मैं स्वर्गदूत कहता है, मैं उस बेतेल का ईश्वर हूँ, जहाँ तूने एक खंबे पर तेल डाल दिया और मेरी मन्नत मानी थी, अब चल इस देश से निकलकर अपनी जन्मभूमि को लौट जा। When the angel began to tell Jacob about genetic DNA, और जब उस स्वर्गदूत उस याकूब को बताने लगा उस जीवाणु को, वो डीएनए को, the climax is after 20 years, और वो चरम सीमा उसकी 20 साल के बाद। Time for you to go back home to Bethel. और अब तेरे पास समय आ गया है कि तुम अपने घर वापस लौट जा बेतेल में। And I would like to say the very same thing in this age. और इस युग में मैं वही बात को कहना चाहूँगा। The angel came in this end time. कि ये स्वर्गदूत एक दूत जो है इस अंतिम समय में आया। And show us our genetic history. और उसने हमें हमारे जीवाणु के इतिहास को बता दिया। And after we see genetic history. और जीवाणु के इतिहास को देख लेने के बाद हमने Time to go back home. अब ये समय आया कि हम वापस घर को लौटें। How many looking forward for your going home? और कितने आगे देख रहे हैं कि हम वापस घर को लौटें? So when we see the development of COVID-19, और जब आप देखते हैं इस COVID-19 में किस प्रकार की उन्नति हो रही है? What is all these things about? ये सारी बातें जो घट रही हैं, वो क्या है, किस बारे में है? Genetic mutation. ये जीवाणु के परिवर्तन। How many could say amen? कितने लोग आमीन कह सकते हैं? How long this spotted color was in the bloodline of these solid colored animals?
कितने समय तक वो धब्बेदार वो उस जानवर के भीतर में वो जीवाणु के लहू लाइन लहू रेखा में था. That could have been more than 20 years now in the bloodline. वो तो 20 साल से भी अधिक सालों तक पड़ा हुआ था लहू में. But God, लेकिन परमेश्वर, who is rich in mercy, जो दया में धनी है, and love his seed, और अपने बीज से प्रेम करता है, had been fighting for Jacob in the battle against Laban. और तब उस युद्ध में जो लाबान से वो लड़ रहा था याकूब, उस याकूब की ओर से लड़ रहा था. What kind of a battle is it? किस प्रकार का ये युद्ध चल रहा था? Amen. It was a genetic warfare. ये तो एक जीवाणु का युद्ध था. Even inside of the animals. यहां तक कि जानवरों के भीतर भी. Amen. So you can take off your seat belt now. तो अब आप अपने सीट बेल्ट को खोल सकते हैं. Thank you. God bless you, brother. So I want to take the message into another level now. तो अब संदेश को एक दूसरे स्तर पर ले जा रहा हूं. Amen. We want to take the message into another level. अब संदेश को एक दूसरे लेवल पर ले जाना चाहता हूं. Amen. It's very early. It's just 5:50 in the morning, right here. ये बहुत सुबह है. 5:11 पहले. Amen. So let us just take the message into another level. अब हम संदेश को अब दूसरे स्तर पर ले जाएं. Now we go back to Eve now. अब हम वापस हवा पर जाएं. And here I will begin to address the female body. अब यहाँ पर मैं आप जो नारी का शरीर का रूप है उसके बारे में बताऊंगा. Now Eve in the fall in the book of Genesis chapter 3. अब हवा जो उत्पत्ति तीसरे अध्याय में जब गिर गई वहाँ पर. What did she do? उसने क्या किया? She turned down the first covenant. उसने पहली जो वाचा थी उसे तोड़ दिया. All right, she turned down the first covenant. उसने पहली वाचा को तोड़ दिया. In the fall, and get herself trapped in her body that will express the ultimate price. और वो उस गिरावट में, उस अपने शरीर में ऐसे फंस गई कि अब वो सबसे ऊंची कीमत उसे चुकानी पड़ेगी. All right. In the curse, verse 16, the Lord told the woman. और सर्प के श्राप में परमेश्वर ने उस स्त्री से कहा. In multiplying, I will multiply thy sorrow and thy conception. और तेरे उस प्रजनन के समय में तेरे दुख को मैं बढ़ाऊंगा. तेरी thy desire shall be to thy husband and he shall rule over thee. और तेरी इच्छा जो होगी तेरे पति के लिए होगी और वो तेरे ऊपर प्रभुता. And in pain she will conceive and bring forth child. और पीड़ा में तू बच्चे उत्पन्न करेगी. So what I'm saying, when Eve turned on the first covenant. और जब जो मैं कह रहा हूं कि जब हवा ने पहली वाचा को तोड़ दिया. Based on the curse now she got trapped in her human body. अब उस श्राप के ऊपर में अब वो मनुष्य के शरीर के अंदर में फंस गई. And in that body she will begin now to express the ultimate price. और अब उस शरीर में वो उस जो सबसे ऊंची कीमत उसके बदले में उसे चुकानी है उसे प्रकट करेगी. What is the ultimate price? वो सबसे ऊंची कीमत उसके बदले में जो चुकानी है वो क्या है? I want to read a quote what Brother Branham said something here. मैं इसे एक वक्तव्य को पढ़ना चाहूंगा जो भाई ब्रैनम ने कहा. All right. So we're going to read this quote taken from the revelation of Jesus Christ. और हम उस इस वक्तव्य को उस संदेश में से ले रहे हैं जो यीशु मसीह का प्रकाशन जो संदेश का श्रृंखला. Now many different times Brother Branham will talk about this but I'm just taking it from revelation of Jesus Christ. और बहुत से बार भाई ब्रैनम इस बारे में बोलते हैं लेकिन मैं यीशु मसीह का प्रकाशन संदेश में से ले रहा हूं. इट इज पैराग्राफ 362 टू पैराग्राफ 365. ये 362 से 365वें पैरा के अंदर में है. हियर इज केयरफुली. सो इन सेंट जॉन 1 John 5-8. और तब यूहन्ना की रचित सुसमाचार उसके पहला यूहन्ना उसके 5 अध्याय उसके 7-8 तक. द बाइबल सेड, बाइबल कहती है, the speaker, the very same man that wrote this revelation, कि वो बोलने वाला जो वही व्यक्ति जिसने इस प्रकाशन को लिखा, that Jesus gave him, he said, ताकि जो यीशु ने उसे दिया उसने कहा, there are 3 that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Spirit, the Holy Ghost. वहाँ पर 3 हैं जो स्वर्ग में उसकी उसके रिकॉर्ड को रखे हुए हैं. वो है पिता, वो है वचन, और वो जो पुत्र है. And these 3 are one. और ये 3 जो हैं वो एक है. So there are 3 that bear record in heaven.
तो वहां तीन हैं जो स्वर्ग में उसकी गवाही देते हैं. The Father, the Word, and the Holy Ghost, and His triune. पिता है, वचन है और पवित्र आत्मा. And he said there are three that bear record in earth. और वो कहता है कि तीन हैं जो पृथ्वी पर गवाही देते हैं. Water, blood, and spirit. पानी, लहू और आत्मा. And they agree, not one, but they agree in one. वो एक नहीं है, लेकिन वो एक बात में सहमत हैं. So on earth, water, एक सहमति में spirit in agreement, they are not one, but they agree as one. तो पृथ्वी में पानी, लहू और आत्मा वो एक नहीं है, लेकिन एक में सहमत हैं. Now watch how Brother Branham take water, blood, and spirit and puts it on a woman's body. और तब देखिए किस प्रकार भाई ब्रैनम इसे लेते हैं, पानी, लहू और आत्मा को, और उसको स्त्री के शरीर में रखते हैं. So Brother Branham say, you cannot have the Father without having the Son. तो भाई ब्रैनम कहते हैं कि तुम्हारे पास बिना पुत्र हुए आप पिता नहीं बन सकते हो. You cannot have the Father or Son without having the Holy Ghost. और तुम्हारे तुम्हारे पास पिता हुए बगैर आप कोई पुत्र नहीं हो सकता या पवित्र आत्मा नहीं हो सकता. He said, but you, the and water, blood, and spirit, that's the element it takes to get into this body, his body. लेकिन पानी, लहू और आत्मा की जरूरत होती है, वो तत्व चाहिए, ये तत्व चाहिए कि इस शरीर में आप आए. So it takes water, blood, and spirit to get into the body of Christ. और तब पानी, लहू और आत्मा चाहिए कि मसीह की देह में आने के लिए. Watch out, Brother Branham, carry a little deeper. और देखिए भाई ब्रैनम और गहराई में लेकर जाते हैं. Brother Branham say, when a natural birth takes place, what's the first thing happen? भाई ब्रैनम कहते हैं जब स्वाभाविक जन्म होता है तो पहली बात क्या होती है? When a woman given birth to a baby, जब स्त्री एक बच्चे को जन्म देती है, he said first thing it's water. वो कहता है पहली बात जो होती है वो पानी निकलता है. So Brother Branham is taking a woman body. और भाई ब्रैनम एक स्त्री के शरीर को लेते हैं. To show the three works of grace. और वो वहां पर तीन अनुग्रह के कार्यों को बताते हैं. Water, blood, and spirit. पानी, लहू और आत्मा. The redemption plan of God. छुटकारे की योजना जो परमेश्वर की है. He is going to use a woman body to demonstrate how the plan of redemption works. वो एक स्त्री के शरीर को लेकर आपके सामने दिखा रहे हैं कि कैसे छुटकारे की योजना कार्य करती है. So there is a mystery that is locked up in a woman's body. तो एक भेद है जो स्त्री के शरीर के भीतर में बंद है. He say when the natural birth takes place. वो कहता है जब एक स्वाभाविक जन्म होता है. What's the first thing happen when a woman given birth to a baby? पहली बात क्या होती है जब एक स्त्री एक बच्चे को जन्म देती है? First thing, it's water. पहली चीज एक पानी. Second thing, it's blood. दूसरी चीज लहू. That's right. Next thing is spirit, life. ये ठीक है. अगली बात जो है वो आत्मा है, जो जीवन है. Amen. The baby catches his breath. और वो जो बच्चा है वो अपनी सांस को ले लेता है. And starts breathing. और वो सांस लेने लगता है. Water, blood, and spirit that constitute the natural birth. पानी, लहू और आत्मा जो इस स्वाभाविक जन्म को तैयार करता है. And so too also water, blood, and spirit constitute the spiritual birth. और उसी प्रकार से पानी, लहू और आत्मा आपके आत्मिक जन्म को देता है. So a woman body in the natural. तो एक स्त्री का स्वाभाविक में शरीर जो है रिप्रेजेंट द बॉडी ऑफ क्राइस्ट इन द सुपरनैचुरल. वो परमालौकिक में यीशु मसीह की देह को दिखाता है. सो द वुमन बॉडी कैरीज ए मिस्ट्री. तो एक स्त्री का शरीर जो अपने में एक भेद को लेकर चल रहा है. ही सेड आल्सो द स्पिरिचुअल बर्थ. और वो कहता है कि इसी प्रकार से आत्मिक जन्म भी. वॉटर बैप्टिज्म इन द नेम ऑफ द लॉर्ड जीसस क्राइस्ट. पानी का बपतिस्मा यीशु मसीह के नाम में. Justification by faith. धर्मी ठहराया जाना विश्वास के द्वारा. Believing on the Lord Jesus Christ. यीशु मसीह पर, प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हुए. Water. पानी. What's the next? अगली बात क्या है? Blood. लहू. Sanctification. शुद्धिकरण. Cleaning up. साफ करना. Getting her out. उसे बाहर निकालना. What is the next thing? और अगली बात क्या है? Life, the baptism of the Holy Spirit. और वो जीवन, पवित्र आत्मा का बपतिस्मा. Amen. So what is the prophet doing? तो भविष्यवक्ता क्या बता रहा है? Amen. He is showing that a woman's body.
वो दिखा रहा है कि जो स्त्री का शरीर है, वुमन इज अ टाइप ऑफ द चर्च, स्त्री जो है वो कलीसिया का एक प्रतीक या प्रकार है. द चर्च इज द बॉडी ऑफ क्राइस्ट, और कलीसिया जो है यीशु मसीह की देह है. दैट इज बोर्न बाय वाटर ब्लड एंड स्पिरिट, जो कि आप पानी लहू और आत्मा से जन्म लेती है. अ वुमन बॉडी रिप्रेजेंट द ब्राइड ऑफ क्राइस्ट, और एक स्त्री का जो शरीर है मसीह की दुल्हन को प्रकट करता है. सो इन हर बॉडी, तो उसके शरीर के अंदर में देयर इज अ डिस्प्ले, वहां पर एक ऐसे दिखाना है ऑफ द माइंड ऑफ गॉड एज इट एक्सप्रेस इटसेल्फ, परमेश्वर के दिमाग उसके विचार जब वो व्यक्त किए जाते हैं वो प्रकट होते हैं. So watch this now. The genetic code in Eve's body, तो आप इसको Genesis 3:16 was changed. कि जो जीवाणु का जो श्रृंखला है, जो उसकी लिखावट है, वो उत्पत्ति 3 में हवा के शरीर में जो वो बदल दिया गया. So when the Lord changed the genetic code in chapter 3 verse 16, और जब प्रभु ने उत्पत्ति 3 अध्याय के 16 वचन में उस जीवाणु की लिखावट को बदल दिया. Now a woman will reproduce like all other mammals. और अब एक स्त्री वैसे ही प्रजनन करेगी जैसे दूसरे स्तनधारी जानवर करते हैं. The only difference with a woman and other mammals is that she will have pain to bring forth child. स्त्री और दूसरे स्तनधारी जानवरों के बीच में एक ही अंतर होगा, वो गर्भ के धारण करने के समय में, गर्भवती होने के समय में तकलीफ से गुजरेगी, उसमें दर्द, उसको पीड़ा होगी. So here now I would like to do an examination. तो अब यहाँ पर मैं हवा के शरीर के ऊपर मैं ऐसे परखना चाहता हूँ. We want to do a जांच पड़ताल करना चाहता हूँ. We want to do a doctor's examination on the body of Eve. और हवा के शरीर के ऊपर में हम डॉक्टर की परख को देखना चाहते हैं. And all Eve's daughters could see that you have representation right there. और सारी हवा की लड़कियों को वो देख सकती हैं कि तुम्हारा वहां पर प्रतिनिधित्व है. It is just a word examination. So let us do a little word examination here. तो हम केवल ये वचन से देखें उसकी परख करें, उसको पहचानें. So now Eve will reproduce like all other mammals. अब हवा जो है वैसे ही प्रजनन करेगी, उत्पन्न करेगी जैसे दूसरे स्तनधारी जानवर करते हैं. Now watch this very carefully. This what I'm going to say is very important for the future. अब इसे बड़े ध्यान से देखिए, जो बात अब मैं कहने जा रहा हूं ये भविष्य के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है. So now Eve was never meant to produce children. अब हवा को कभी भी इसके लिए बनाया नहीं गया था कि अपने शरीर में गर्भ धारण करके बच्चों को उत्पन्न करे. Under the first covenant. वो पहली वाचा के भीतर में. But because the genetic sequence in her body has been changed by the curse, लेकिन क्योंकि श्राप के द्वारा उसका जो जीवाणु का क्रम उसके शरीर में उससे बदल दिया गया, his sex act was an animal performance. और वो शारीरिक संबंध के द्वारा उत्पन्न करना वो एक जानवर का चरित्र है, जानवर के अंदर में होता है वो. Now the Lord placed a curse upon Eve. अब परमेश्वर हवा के ऊपर में एक श्राप को देता है. That she will reproduce just like all other animals or mammals. कि वो अब प्रजनन उसी प्रकार से करेगी जैसे दूसरे जानवर लोग करते हैं. Amen. और स्तनधारी करते हैं. Amen. Animals, mammals are warm-blooded vertebrates. और जो स्तनधारी जानवर हैं, वो गर्म खून वाले हैं. मतलब वो अपने तापमान को, चाहे उनके चारों ओर का तापमान बदल भी जाए, अपने तापमान को एक ही रख सकते हैं. ऐसे जानवर हैं वो. Amen. So Eve now becomes a vertebrae, और तब वो हवा जो है, with a spinal cord, तब हवा उस प्रकार के स्तनधारी जानवर के समान हो जाती है जिसके एक रीढ़ की हड्डी है, हड्डियों वाली. Now she will reproduce like any warm-blooded vertebrae. अब वो उसी प्रकार से जैसे वो गर्म खून वाले जो जानवर होते हैं स्तनधारी, उन्हीं के समान प्रजनन करेगी या उत्पन्न करेगी. Originally she should not conceive. और मूल रूप में तो उसे गर्भधारण करना ही नहीं था. Originally she should not have a young one in her uterus. और वो मूल रूप में उसके जो बच्चे हैं उसके गर्भाशय के अंदर में होने ही नहीं थे. It was never so at the beginning. ये तो शुरुआत में ऐसा कभी नहीं था. Because God changed her genetic sequence. अब क्योंकि परमेश्वर ने उसके जीवाणु के क्रम को बदल दिया है. Now he put her under the second covenant. Man is under the second covenant now.
और अब मनुष्य जो है अब उसने हवा को या मनुष्य जो है अब दूसरी वाचा के अंदर में आया है and they will reproduce like any warm-blooded vertebrate. और अब वो किसी भी ऐसे गर्म खून वाले जो स्तनधारी हैं जानवर उन्हीं के समान उत्पन्न करेंगे so now body temperature comes into the picture. तो अब शरीर का जो तापमान है वो दृश्य पर आता है watch remember when the lord cursed the earth for adam's sake देखिए याद रखिए जब परमेश्वर ने आदम के बदले में इस पृथ्वी को श्रापित किया the lord literally changed the ecosystem of the earth और परमेश्वर ने शाब्दिक रूप में इस इस पृथ्वी के जो पर्यावरण है वातावरण है उसे बदल दिया like for example let us say something okay और अब उदाहरण के तौर पे हम कुछ बात कहें In a tropical country, you could never get things like apples and grapes. और ऐसे tropical देशों के अंदर में जहाँ गर्म होता है, वहाँ पर ऐसे अंगूर या इस प्रकार से सेब नहीं पैदा होते. You need a particular ecosystem to produce that. आपको ऐसे परिस्थितिक वातावरण की जरूरत होती है उसके चारों ओर वैसे फलों को पैदा करने के लिए. In certain atmospheric conditions, certain things cannot grow and it cannot come to fruition. अब कुछ खास प्रकार के वातावरण के अंदर में पर्यावरण के अंदर में कुछ खास प्रकार के फल पेड़ पैदा नहीं हो सकते और उसमें फलों को आ नहीं सकते The ecosystem before the fall और गिरावट से पहले जो चारों ओर की परिस्थिति की थी जो वातावरण था It gave us trees, it gave us flowers and the fruits that we could eat thereof. वो तो पेड़ों को देता था वो फल फूलों को देता था फलों को देता था जिसको हम खा सकते थे But yes, when the Lord cursed the earth for Adam's sake, लेकिन जब आदम के वजह से परमेश्वर ने पृथ्वी को श्रापित किया, He changed the atmospheric temperature. और उसने जो है जो पर्यावरण का जो तापमान है, वातावरण का तापमान बदल दिया. Now when the Lord said, "Thorns and thistles shall the earth bring forth," और जब प्रभु ने कहा ये पृथ्वी जो है कांटे और कटीली झाड़ियों वाले पौधों को लाएगी. And now, by the sweat of your face, you will eat bread. और अपने माथे के पसीने से अब तू रोटी को खाएगा. You don't sweat in cold weather. You sweat in hot weather. आप ठंडे ऋतु में पसीना नहीं बहाते हो. गर्म ऋतु के अंदर में पसीना बहाते हो. Ecosystem change. और जो मनुष्य के चारों ओर की पृथ्वी का वातावरण है, पर्यावरण है, उसमें बदलाव आया. The Lord used to visit man in the cool of the day. परमेश्वर जो है जिनके ठंडे समय में मनुष्य से मिलने के लिए आता था Now the ecosystem has changed into desert type temperature. और अब वो वातावरण पर्यावरण चारों ओर बदल गया और वो एक रेगिस्तान का जैसा तापमान हो गया है That caused thorns and thistles to germatize. जिससे कांटे और कटीली झाड़ियां पैदा हो गई अंकुरित हो गई So now body temperature is important. और अब शरीर का तापमान महत्वपूर्ण बन गया to man, to woman. पुरुष के लिए स्त्री के लिए I don't know if they do it in India. I don't know, maybe they does it. और मैं नहीं जानता हूं भारत में ऐसी बात करते हैं लेकिन यहाँ हाँ But in a season like now, you're going to a supermarket. और ऐसे ऋतु में जब आप सुपरमार्केट में जा रहे हो You're going to the bank. आप बैंक में जा रहे हो You're going to a public place. आप एक पब्लिक स्थान में जाते हो जहां पर लोग भीड़ रहती है टेम्परेचर बिकम्स इम्पोर्टेंट और तापमान को चेक करना बहुत महत्वपूर्ण हो गया है दे टेक अ टेम्परेचर दे पुट अ प्रोब दे टेस्ट योर हैंड दे टेस्ट योर फोरहेड और वो आपके तापमान को चेक करने के लिए यहाँ पर लगाते हैं यू नो व्हाट दे सर्चिंग फॉर आप जानते हो क्या ढूंढ रहे हैं द करेक्ट टेम्परेचर ऑफ द वर्टीब्रे करेक्ट वो उस हड्डी वाले रीढ़ की हड्डी वाले जानवरों के अंदर में सही तापमान क्या है वो तापमान ढूंढ रहे हैं योर टेम्परेचर मस्ट बी 36.5 डिग्री सी टू 37.5 डिग्री सी और तुम्हारा तापमान जो है 36.5 डिग्री सेंटीग्रेड या 37.5 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए दे डोंट वांट यू विद हाई और लो टेम्परेचर वो उससे नीचे या उससे ऊपर का तापमान नहीं चाहते हैं दे वॉन्ट यू विद करेक्ट वर्टीब्रेट टेम्परेचर एज अमन और वो चाहते हैं कि वैसे ही जैसे रीढ़ की हड्डी वाले जंतुओं का तापमान होता है वही तापमान बना रहे टेम्परेचर बिकम्स इम्पोर्टेंट तापमान अब बहुत महत्वपूर्ण हो गया Amen. You know, in later services, I'll explain certain things for you if we get that time, all right? बात की सभाओं में मैं कुछ बातों को आपको समझाऊंगा अगर हमें समय मिला तो. But I don't want to go into that now. I want to finish this part of the message.
और मैं अब उसमें नहीं जाना चाहता हूं, मैं इस संदेश के भाग को पूरा करना चाहता हूं. Amen. So watch this. और तब इसे देखिए. So losing body temperature is very important. तो शरीर का तापमान को खोना वो बहुत महत्वपूर्ण है. An addition of body temperature is also important. और शरीर का तापमान गिरना और शरीर का तापमान ऊपर चढ़ना ये महत्वपूर्ण है वो भी. You know why your body temperature rises above 37.5? आप जानते हैं क्यों आपका शरीर का तापमान जो है 37.5 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर चला जाता है? As the immune system lifting the body temperature. और वो जो इम्यून जो लड़ने की ताकत वाला जो व्यवस्था अंदर है शरीर के अंदर में to match the temperature where the virus came from. और वो उस टेम्परेचर के तापमान के साथ मैच करता है जहां से वो विषाणु आया है. बट बिकॉज योर बॉडी कैनॉट गो बियॉन्ड 37.5 और 39 टेम्परेचर और 14 टेम्परेचर. और क्योंकि तुम्हारा तापमान शरीर का 37.5 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर या 39 या 40 में नहीं जा सकता है. योर इम्यून सिस्टम इज कैरिंग इन अ प्लेस वेयर योर बॉडी कैनॉट गो. और आपका जो अंदर की सामर्थ्य लड़ने की वो ऐसे शरीर को ले जा रहा है कि जो उसके परे नहीं जा सकता तापमान. Where the virus came from? It came from 42 and 43 degrees C. और विषाणु कहां से आया वायरस? वो तो 40 और 41 डिग्री तापमान से. So this vertebrae cannot tolerate high temperature. तो ये जो रीढ़ वाला जंतु है वो उस ऊंचे तापमान को सहन नहीं कर सकता है. So now we realize that body temperature decides if you are sick or if you are feeling well. तब हम ये पहचान पाते हैं कि आपका शरीर का तापमान आपको ये बताता है कि आप बिल्कुल ठीक हो, स्वस्थ हो या आप अस्वस्थ हो. We don't want to get into too much of that now. That is for some future date. All right? अब बहुत अधिक इसमें हम नहीं जाना चाहते, वो किसी भविष्य में देखेंगे हम. But it was never so at the beginning. लेकिन ऐसा पहले कभी शुरुआत में था नहीं. It was never so at the beginning. ऐसा शुरुआत में नहीं था. I would like to show you something how a woman body operates in a sabbatical order. और मैं आपको इस बात को दिखाना चाहता हूं कि कैसे एक स्त्री का शरीर जो है वो 7 दिनों के में हफ्ते के क्रमों में काम करता है, श्रृंखला में. Just like Brother Branham said, water, blood, spirit. उसी प्रकार से जैसे भाई ब्रैनम ने कहा, पानी, लहू और आत्मा. Woman is a type of the church. स्त्री जो है वो कलीसिया का एक प्रतीक रूप है. The body of a woman operates in a sabbatical order. और स्त्री का जो शरीर है, और स्त्री का जो शरीर है, 7 दिनों के ऐसे हफ्ते के श्रृंखला में चलता है, क्रम में चलता है. All because of the fall at the beginning. और वो क्योंकि शुरुआत में गिर गया, इसकी वजह से ऐसे चल रहा है. Now watch this carefully. अब इसे ध्यान से देखें. I'm taking a woman's body and passing it through 1 month or into 280 days. और मैं एक स्त्री के शरीर को ले रहा हूं और उसे 1 महीने से लेकर के 280 दिनों तक ले जा रहा हूं. This is how a woman body operates. इस प्रकार से एक स्त्री का शरीर कार्य करता है. It operates in a sabbatical order. और वो उस एक 7 दिन और हफ्ते के अंतराल में, हफ्ते के क्रम में काम करता है. 1, 2, 3, 4, 5, 6 सबत. 1, 2, 3, 4, 5, 6 सबत, विश्राम का दिन. All right. 8, 9, 10, 11, 12, 13 सबत. 8, 9, 10, 11, 12, 13 फिर सबत. 15, 16, 17, 18, 19, 20 सबत. 15, 16, 17, 18, 19, 20 फिर से सबत. So that is what I'm talking about in a sabbatical sequence. इसी के बारे में मैं कह रहा हूं कि हफ्ते के 7-7 दिनों के क्रम में. ओके, हर बॉडी ऑपरेट्स लाइक दिस. और उसका शरीर इस प्रकार से कार्य करता है. फ्रॉम 1 to 7 days हर बॉडी प्रोड्यूसेस एन एग इन द ओवरी. और 1 से 7 दिन के अंदर में उसका शरीर जो है स्त्री का वो अंडे को तैयार करता है अंडाशय में. So in the first Sabbath, her body produces an ovum in the ovary. तब फिर पहले सबत के अंदर में उसका स्त्री का शरीर जो है अंडाशय के अंदर में उस अंडाशय को तैयार करता है. From the 7th to the 14th day, which is the second Sabbath, the egg travels along the fallopian tube
in search for fertilization in the uterus. और सातवें दिन से अगले 14वें दिन तक दूसरे सबत के अंदर में जो अंडा है वो अंडाणु जो है वो फेलोपियन ट्यूब से गुजरता है. So the first sabbath, the egg is ready in the ovary. तो पहला जो सबत है वो अंडा जो है अंडाशय में तैयार है. Along the second sabbath into the 14th day, the egg travels for fertilization, searching for the sperm. और तब दूसरे सबत के में के दौरान वो अंडा जो है वो फेलोपियन ट्यूब से जाकर के गर्भाशय की ओर जाता है ताकि वहां पर वो फर्टिलाइज हो जाए. You know, I don't want you to laugh at me for saying this, all right? और मैं नहीं चाहता हूं कि आप इसमें हंसे ये बात सब कहने के लिए. You know, way back in the old days, in the olden days, well, I'm not too old, but way back in them days. लेकिन मैं इतना बुढ़ा नहीं हूं. आप जानते हैं कि पुराने दिनों के अंदर में, You know, when a girl have to get married, is the boy who go looking for the girl. आप जानते हैं कि जब उस लड़की की शादी होनी होती है तो लड़का उसे ढूंढते हुए जाता है. Well, that culture has always been among the Indian people. That is how it is, always. और ये ऐसी संस्कृति भारतीय लोगों के बीच में हमेशा ही रही है. But you notice in this Laodicean age, it is like no longer like that. लेकिन अब ध्यान रखिए, ध्यान दीजिए कि इस लौदीकिया काल में अब ऐसा और अधिक नहीं रहा. Is the boy who see or look for the girl or the boy proposes to the girl. ये तो लड़का है जो लड़की को ढूंढने जाता है और उसके सामने प्रस्ताव रखता है. But in this last days, लेकिन इन अंतिम दिनों के अंदर में, in this Laodicean condition, ये लौदीकिया की स्थिति के अंदर में, is the girl now who goes searching for the boy. ये तो लड़की है, वो लड़के को ढूंढते हुए जाती है. Is the girl who is proposing to the boy. और ये तो लड़की है जो लड़के के सामने प्रस्ताव रखती है. That is out of order. और ये तो क्रम से बाहर की बात है, ऑर्डर से बाहर है. But that is the behavior of the ovum that comes along the fallopian tube searching for the male. लेकिन वो तो वो अंडाणु का वो व्यवहार है जो कि फेलोपियन ट्यूब से गुजरते हुए उस स्पर्म को ढूंढने के लिए जाता है, उस नर को ढूंढने के लिए जाता है. और ये अब तीसरा जब सबत आता है. So the first sabbath the egg is ready. पहले सबत में अंडा तैयार है. The second sabbath the egg is in travel. और सेकंड दूसरे सबत के अंदर में अंडा यात्रा कर रहा है. The second sabbath it reaches the uterus. और दूसरे सबत में वो गर्भाशय में पहुंच जाता है. And from the third sabbath from the 21st to the 28th day now. अब 21 से 28 तक जो तीसरा सबत है उसमें. Oh, sorry, from the 14th to the 21st day, which is the third Sabbath. क्षमा करें, 14 से 21 तक जो तीसरा सबत है. The egg is in the uterus. और अंडा जो है अब गर्भाशय के अंदर में है. Her desire shall be to her husband. उसकी इच्छा उसके पति की ओर होगी. Nobody else's husband. कोई और उसका पति नहीं. Her desire shall be to her husband in her third Sabbath. उसके तीसरे सबत में उसकी इच्छा उसके पति के लिए होगी. And there is where fertilization takes place. और वहां पर जो है गर्भाधान होता है या निषेचन होता है. The egg is prepared for fertilization in the third Sabbath. और अंडा जो है उस तीसरे सबत में वो गर्भाधान के लिए तैयार है. The number three is perfection. अब तीसरा जो गिनती है संख्या वो सिद्धता है. The number four is deliverance. और चौथा नंबर जो है वो छुटकारा है. If the egg is not fertilized in the third Sabbath, अगर तीसरे सबत के अंदर में अंडे का गर्भाधान नहीं हुआ है, the woman body goes into a fourth Sabbath. और तब स्त्री का शरीर चौथे सबत के अंदर में जाता है. From 21 to 28, और 21 से 28 दिन की. If there is no gestation in the uterus, the egg dies. अगर गर्भाशय में गर्भधान का कोई वहां पर समय नहीं है जिसमें गर्भ में रखा जाता है उसको, how many नहीं है हो रहा है. और कितने लोग इसे समझ रहे हैं जो मैं कह रहा हूं. If there is no fertilization of the egg in the fourth Sabbath, the egg dies. और अगर चौथे सबत में उस अंडे का कोई गर्भाधान नहीं हुआ है तो वो अंडा मर जाता है. And remember, four is deliverance. और आप याद रखिए चौथा नंबर जो है वो छुटकारे का है. Pay attention to this carefully. और आप उसे ध्यान दीजिए.
And the Lord here is explaining the mystery of death that goes with death. अब यहाँ पर परमेश्वर मृत्यु की भेद को समझा रहा है जो मृत्यु के साथ जो भेद है. If the egg dies, अगर अंडा मर जाता है, it have to be delivered from the uterus. It must leave. उसे गर्भाशय को छोड़ देना है, उसे गर्भाशय से हटा दिया जाना है. And what is required to get rid of death? और उसको उस मृत्यु से छूटने के लिए क्या जरूरत होती है? Without blood, there is no remission of death. बिना खून के कोई मृत्यु से छुटकारा नहीं है. So blood is required to remove death. और तब लहू की जरूरत है ताकि मृत्यु को हटा दिया जाए. So in the fourth Sabbath, तो चौथे सबत में blood removes death. तो जो लहू है वो मृत्यु को हटा देता है, मिटा देता है. Now keep your seat belt buckled now. Put it on back and you will see something. तो अपने सीट बेल्ट को फिर से बांधे रखिए. Beautiful. And if there is gestation, और अगर गर्भ में संभाले रहने का समय अगर है, गर्भावधि है, from that fourth Sabbath, और तब उस चौथे सबत से, the woman body goes through 40 more Sabbaths. तब स्त्री का जो शरीर है और 40 शब्दों से गुजरता है अगर गर्भ में संभाला हुआ है तो. 40 Sabbaths will give you 280 days. और 40 शब्द जो हैं वो 280 दिन आपको देते हैं. Why there is gestation in the woman's womb? क्यों स्त्री के गर्भ के अंदर में ये गर्भ में संभाले रहने की गर्भावधि जिसे कहते हैं. So now there is life in the uterus. क्योंकि अब गर्भाशय के अंदर में एक जीवन है. But because her body was never designed to give birth to a child, लेकिन क्योंकि उसका शरीर स्त्री का कभी भी ऐसे बनाया नहीं गया कि वो बच्चे को गर्भ में रखकर जन्म दे. The Lord allow her body to go 40 Sabbaths, which is judgment. परमेश्वर फिर उसे ऐसा अनुमति देता है कि स्त्री का शरीर 40 शब्दों से गिरे, 40 शब्दों से गुजरे, 40 जो है न्याय का समय. But Abraham said 40 is the sign of judgment. और भाई ब्रैनम कहते हैं 40 जो है न्याय का चिन्ह है. So the woman body goes through 40 Sabbaths. तो फिर स्त्री का शरीर जो है 40 शब्दों से गुजरता है. 280 days. और 280 दिन. Which is 9 months. जिसका जो कि 9 महीने निकलता है. 9 is God's number of mystery. 9 जो है परमेश्वर का भेद का नंबर है. 9 months. 9 महीने. 3 days. 3 दिन. 3 hours. 3 घंटे. 3 minutes. 3 मिनट. 3 seconds. 3 सेकंड. She gave birth to a child. वो एक बच्चे को जन्म देती है. Amen. 9 is the number of mystery. 9 जो है भेद का नंबर है. 3 is God's number of perfection. 3 परमेश्वर का सिद्धता का नंबर है. It take a mystery. इसे एक भेद लगता है. In the midst of judgment. और न्याय के बीच में. To bring forth perfection. ताकि वो सिद्धता को बाहर लेकर आए. Amen. Amen. Now I want to show you something. और मैं अब आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ. You ever wonder why a woman, when she get pregnant, कभी आपने अचंभा किया कि जब एक स्त्री गर्भवती होती है, that she have a very hard time for about 3 months or so, तो उसका तो बहुत 3 महीने का करीब करीब बहुत ही कठिन समय गुजरता है. You know what is happening in that body? आप जानते हो उस शरीर में क्या होता है? There is an external germ, एक बाहर का जीवाणु, deposited inside of her body. और वो पॉजिटिव जो है उसके शरीर के भीतर में, हर बॉडी उसके अंदर में रहता है. अमॉर्टल बैटल अगेंस्ट दैट जर्म. और वो उसका शरीर जो है उस मरणहार जो जीव है उससे लड़ रहा होता है. सो देयर इज अ जर्म इन हर बॉडी. तो वहां पर एक जीवाणु है उसके शरीर के अंदर में. सो द वुमन बॉडी इज फाइटिंग अ बैटल अगेंस्ट अनदर जर्म व्हिच इज अ चाइल्ड कंसीव इन द वूम. तो इसका शरीर जो है एक दूसरा युद्ध लड़ रहा है, लड़ाई लड़ रहा है वो जो बच्चा जो उसके गर्भ में है. So the mother becomes sick. और तब स्त्री बीमार पड़ जाती है. The child is fighting a mortal battle against the mother. और वो बच्चा जो है एक मरणहार ऐसी लड़ाई लड़ रहा होता है मां के विपरीत.
While the child is in the womb, the child keep winning the battle all the time. और जब बच्चा गर्भ में होता है उस समय में हर समय बच्चा जीतता रहता है लड़ाई को. But the body of the mother is keep fighting the child all the time. लेकिन माँ का जो शरीर है हर समय उस बच्चे के साथ लड़ाई लड़ते रहता है. She don't know that, but that is what is happening. वो इस बात को नहीं समझती है लेकिन यही तो घट रहा है अंदर. I'll show you who will win the battle at the end. मैं दिखाऊंगा आपको अंत में कौन वो युद्ध को जीतता है. So here is a child, a strange germ in her body. It was never so at the beginning. तो यहाँ तो एक बच्चा है, वो एक अजनबी जीवाणु, वो वैसा कभी शुरुआत में होना नहीं था उसके अंदर में. Then she is sick 1 month. तो वो एक महीने में बीमार. She is vomiting. वो उल्टी करती है. She is sick 2 months. She's still vomiting. She is sick. वो 2 महीने की बीमार पड़ जाती, फिर से उल्टी करती है. The child is growing. अब वो बच्चा बढ़ रहा है. She is sick 3 months. वो 3 महीने में बीमार है 3 महीने की. She keep vomiting. वो फिर से उल्टी करते रहती है. And then suddenly her body become adjusted to what is happening. और तब अचानक कि उसका शरीर जो है जो उसके अंदर घट रहा है उसके साथ ठीक हो जाता है. Now the child is winning the battle. अब वो बच्चा जो है लड़ाई को जीत रहा है. Now the mother feeling to eat things that she normally don't eat. और अब माँ जो है ऐसा महसूस करती है कि वो कुछ खाए जो कि साधारणतया वो नहीं खाती है. Who is winning the battle? The child. कौन वो लड़ाई जीत रहा है? वो बच्चा लड़ाई जीत रहा है. Now she is eating to please the child. और अब वो खा रही है ताकि बच्चा खुश रहे. And it keep going like that. और वो ऐसे ही चलता रहता है. And it keep going like that. ऐसे ही चलता रहता है. And it reached the mystery 9 months. और अब वो भेद वाले संख्या में पहुंच जाता है 9 महीने में. 3 hours, 3 minutes and 3 seconds. 3 दिन, 3 घंटे, 3 मिनट और 3 सेकंड. Which is 40 Sabbaths. जो कि 40 सबत पूरे. And watch what happened. अब देखिए अब क्या होता है. The mother wins the battle. अब माँ जो है लड़ाई को जीत जाती है. She pushes the germ out of her body. और वो उस जीवाणु को अपने शरीर से बाहर धकेल देती है. And she is back to normal again. और वो फिर से सामान्य हो जाती है. That is how it is designed. इसी प्रकार से ऐसे इसे तैयार किया गया है. She is reproducing like any other vertebrae. वो किसी भी और दूसरे जो रीढ़ की हड्डी वाले जंतु होते वैसे ही. Let me give you a breakdown of gestation. और अब मैं आपको गर्भ में संभाले रहने के समय के बारे में बताऊंगा. Remember, sisters. आप बहनों याद रखें. 40 Sabbaths. 40 सबत. To bring forth a child. एक बच्चे को पैदा करने के लिए. Your body operates in a sabbatical sequence. आपका शरीर जो है वो सबतों के क्रम में श्रृंखला में चलता है. You have joined all other mammals in gestation. आपने गर्भाविधि में उस गर्भ के अंदर संभालने में जीव को दूसरे जो स्तनधारी हैं उसके समान ही किया. In a sabbatical sequence. एक सबतों के श्रृंखला के अंदर में. I'm going to bring some 6-day creation for you. अब मैं आपके सामने छठे दिन में जो सृष्टि किए गए जंतु उनको लाना चाहता हूँ. This is how they were designed to reproduce by gestation. ऐसे ही इसी प्रकार से उन्हें ऐसे बनाया गया कि वो इस गर्भ में कुछ समय तक जीव को संभाले रहे. ऐसे a mouse will conceive and give forth a baby in 21 days. एक चूहा जो है वो गर्भ धारण करेगा और बच्चे को लेकर जन्म देगा 21 दिन के अंदर में. What is 21 days? 3 Sabbaths. 21 दिन क्या है? 3 सबतों का श्रृंखला है. A rat will gestate and give birth in 28 days. और एक चूहा जो है वो 28 दिन तक वो उस गर्भ धारण करे रखेगा. What is 28 days? 4 Sabbaths. 28 दिन क्या है? What is 28 days? 4 Sabbaths. 28 दिन क्या है? वो 4 सबत. A cat will take 56 days to give birth. एक बिल्ली जो है 56 दिन लगाती है जन्म देने में. What is 56 days? 56 दिन क्या है? 8 Sabbaths. 8 सबत. A dog will take 63 days. एक कुत्ता 63 दिन लगाता है. How much Sabbaths is that? कितने सबत वो हैं? 9 Sabbaths multiplied by 7, 63. 9 सबत उनको 7 से गुणा कर दिए. A lion will take 98 days. एक सिंह जो है 98 दिन लगाता है. What is 98 days? 98 दिन क्या होते हैं? 14 Sabbaths multiplied by 7, 98.
14 शब्द को आज 7 से गुणा करिए 98 आता है. Sheep will take 147 days. एक भेड़ जो है 147 दिन लगाती है जन्म देने में. What is that? वो क्या है? 21 Sabbaths. और 21 शब्द होते हो. Multiply by 7, 147. 7 से उसे गुणा करिए 147 दिन आते हैं. In India. भारत में. I'm glad I'm not there. मैं खुश हूं कि मैं वहां नहीं हूं. But I'm here telling you about there. और मैं लेकिन वहां हूं, लेकिन आपको आपके वहां के बारे में बता रहा हूं. This is why India they don't want you to kill a cow. इस वजह से वहां भारत में गाय को मारना वो नहीं चाहते हैं. Narendra Singh Modi will put you in prison and give you capital punishment for killing a cow. और नरेंद्र मोदी एक गाय को मारने के लिए आपको जेल में डाल देगा और आपको मृत्युदंड दे देगा. Because he said cow is like your mother. और क्योंकि वो कहता है कि जो गाय है वो तुम्हारी माँ जैसी है. Gestation 280 days. और उसका जो गर्भ में धारण करने का समय है वो 288 दिन है. Which is 40 sabbaths multiplied by 7. जो कि 40 शब्द हैं जो 7 से गुणा करिए 280 दिन निकलते हैं. What about the incubation of a hen? एक मुर्गी का जो अंडे सेकने का समय होता है वो कितना है? A hen is 21 days. एक मुर्गी जो है 21 दिन तक अंडे पर बैठती है. This is fifth day creation. और ये पांचवे दिन में सृष्टि किए हुए ये जंतु हैं. A common hen is 21 days to hatch her eggs. एक साधारण जो मुर्गी है वो 21 दिन लगाती है अंडे को सेकने के लिए. Three sabbaths multiply by 7. तीन शब्द जो है उनको 7 से गुणा कर दीजिए. A duck is 28 days. और एक जो बतख है वो 28 दिन लेती है. Four sabbaths multiply by 7. चार शब्दों को आज 7 से गुणा करिए. See how a woman find herself in a sabbatical order. आप देखते हैं किस प्रकार से एक स्त्री अपने आप को इन शब्दों के श्रृंखला में पाती है. And the list remain the same in all other mammals. और ये जो क्रम है, ये लिस्ट जो है, दूसरे स्तनधारी जानवरों में भी ऐसे ही बना रहता है. And I'm going to finally close by saying something. और मैं अब अंत में कुछ कहने के द्वारा इसे बंद करना चाहता हूँ. In biological warfare with germs and viruses and diseases. और इन विषाणु और जीवाणुओं का जो जैविक युद्ध है. That Brother Branham call it demonology. भाई ब्रैनम इसे कहते हैं प्रेत शास्त्र. For many diseases and bacteria and viruses. और बहुत सारे बीमारियां जो विषाणु और जीवाणुओं से आई हैं. 7, 14 and 21 is critical days, are critical days. 7, 14 और 21 जो है खास बहुत ही महत्वपूर्ण दिन होते हैं. For example, the SARS virus. और देखिए उदाहरण के तौर पर जो SARS का विषाणु है. 14 days. और वो 14 दिन लेता है. Sickle cell disease. और सिकल सेल जो बीमारी है. 49 years. चेचक की. और वो 49 लेती है. 7 sevens are 49. 7 गुणा 7 49 दिन. Biological warfare. जैविक युद्ध. डेंगे वायरस. डेंगू जो वायरस है विषाणु है. 7 days. वो 7 दिन. A sabbatical order, the impersonator in biological warfare. ये शब्दों का जो श्रृंखला है और वो जो जैविक क्रम में है जो वो नकल करने वाला वो कर रहा है इसमें. So this is my fourth service on genetic mutation. तो मेरी ये चौथी सभा है वो जीवाणु के परिवर्तन के ऊपर में. I hope you enjoy the message. और मैं आशा करता हूँ कि आपने संदेश का आनंद उठाया है. And may God bless you greatly. और होने दे परमेश्वर बहुतायत से आपको आशीष करे. Amen. And then we will see again. और तब हम देखेंगे आगे अगर. I will try if brother Roshan is there tomorrow, I'll try to listen Punjabi. और तब मैं कोशिश करूंगा कल सुनने के लिए कि भाई मिश्रा अगर वहां पर हैं तो मैं पंजाबी में सुनूंगा. So God bless you. तो प्रभु आपको आशीष करे. The conclusion of the matter. अब इस मामले का जो परिणाम है वो ये है निष्कर्ष. Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. कि यीशु मसीह कल आज और युगानुयुग एक सा है. And the message is the final voice to this final age. और संदेश जो है अंतिम आवाज है इस अंतिम युग के लिए. Amen. May God bless you all. प्रभु आप सबको आशीष करे. May God bless the host. और प्रभु उस इस प्रोग्राम को करने वाले के को आशीष करे. All the pastors.
और सभी पास्टर लोगों को आशीष करें। And the sisters, if you are nervous, और बहनों अगर आप अधीर हो रहे हो, God bless you. प्रभु आपको आशीष करे। All things work together for good to them that love God. सारी बातें उसके लिए भलाई उत्पन्न करती जो परमेश्वर से प्रेम करते हैं। We will talk about the brothers the next service. हम अगली सभा में भाइयों के बारे में बातें करेंगे। All right, God bless you all, okay? प्रभु आप सबको आशीष करें। One important information for you all. आप लोग सबों के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है। The sister that was being prayed for, that sister Jagdala of Burla. और वो बहन जिसके लिए प्रार्थना किया गया, वो बहन बुरला में जो जगदला सिस्टर है। Now it has been informed to me in the WhatsApp that she's been affected by this COVID-19 positive. और मुझे इन्फॉर्म किया गया, सूचना दी गई व्हाट्सएप में कि वो कोविड-19 पॉजिटिव से पीड़ित है। And she has been transferred, been ordered to be transferred to the COVID hospital. और तब उसे ऐसे कोविड हॉस्पिटल में ले जाने के लिए कहा गया है। And her children, they requested to pray for her. और उसके बच्चों ने विनती किया है कि उसके लिए प्रार्थना करें। That is for you to pray for. God bless you. और वो आपके लिए कि आप प्रार्थना में याद रखें। प्रभु आपको आशीष दें। Amen. So let's pray again. We know that the Lord answered our prayer already. Let us give him thanks. और फिर से हम प्रार्थना करें क्योंकि हम जानते हैं प्रभु हमारे प्रश्नों का उत्तर देता है प्रार्थना का। Lord Jesus, we want to thank you for healing Sister Jagdala. सर प्रभु यीशु मसीह हम धन्यवाद करते हैं आपका बहन जगदला को चंगा करने के लिए। And we already deposited our prayer in her body, Father. और हम अपनी प्रार्थना को उसके शरीर में दे दिए हैं प्रभु। And we want to thank you for healing her from COVID-19. और COVID-19 से उसे चंगा करने के लिए हम आपका बहुत धन्यवाद करते हैं। We thank you for the victory and the love divine. और हम धन्यवाद करते हैं उस प्रेमी देव दिव्य के अंदर में उस जय के लिए। And we want to thank you for the grace and your presence in all our lives. और हमारे जीवन में सारे जीवन भर में आपके अनुग्रह और प्रेम को हम धन्यवाद करते हैं। In addition, I pray for all those who are listening on to the service even now. और इसके ऊपर हम उन सभी के लिए प्रार्थना करते हैं जो इन सभा को सुन रहे हैं। That you will protect them from any sicknesses and viruses, Father. कि आप उन्हें हर प्रकार की बीमारी और वायरस से बचा के रखें। Put your shield around them, just like Sister Jagdala. प्रभु जिस प्रकार बहन जगदला के चारों ओर उसी प्रकार से सबों के चारों ओर अपनी ढाल को बनाए रख। Amen. और उन्हें for the family, Lord. Amen. और पीड़ित होने से बचा प्रभु। And for the entire family that they will be delivered from the torture that they might be going through in heart. और तब पूरे परिवार को उस बहन के उसको छुटकारा दे जो उस तकलीफ से गुजर रहे होंगे प्रभु। Bless them all, we pray, Father. और हम यही प्रार्थना करते प्रभु तू उन्हें आशीष। Give them the strength and turn all their crying into joy and laughter. और तब उन्हें ताकत बनाए रख उनके अंदर में तब तक कि वो सारा दुख जो है आनंद में बदल जाए। ऐसे कि जब हम उन्हें आपके हाथों में समर्पित करते हैं प्रभु यीशु मसीह के नाम में हम प्रार्थना करते हैं। Amen. Amen. God bless you. प्रभु आप सबको आशीष करें। Amen. We say God bless you, brother George. हम कहते हैं भाई भाई जॉर्ज प्रभु आपको आशीष करे। You took a great labor and your all things that you studied, but it did the great thing that God has inspired you all these things for we people. और आपने बहुत परिश्रम किया है, बहुत मेहनत की है कि आपने परमेश्वर ने आपको जो प्रेरणा दिया है, आप हमारे लिए ये संदेश को लाए। I can say this was the beautiful message I heard ever in my life. और मैं कह सकता हूँ कि ये ऐसा सुंदर संदेश था जो मैंने अपने जीवन काल में पहली बार सुना। Though it is a God's grace for the seed of His people, और तो जबकि ये परमेश्वर का अनुग्रह है उसके लोगों के बीजों के लिए, उसके बीजों के लिए। Because the God's word, spoken word, is the original seed that is calling us. क्योंकि परमेश्वर का जो वचन है वो मूल बीज है जो हमें बुला रहा है। What a terrific, I mean say tremendous revelation that God has spared for us. Amen. और कैसा अद्भुत प्रकाशन जो परमेश्वर ने हमारे रखा हुआ है। We never even thought that this in the science itself, in the physics, everything has been that God has given this revelation by His prophet. और तब हमने कभी ऐसा सोचा भी नहीं, सब कुछ में ये विज्ञान, ये फिजिक्स में ये सारों ओर से परमेश्वर ने ऐसे प्रकाशन भविष्यवक्ता को दिया। I can thank God for that age that we are living in. मैं परमेश्वर का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि जिस युग में हम रह रहे हैं।
It is a special age that is ordaining age that God is ordained us for us to listen these things that people have not yet been able to see and only listen all these things. और ये खास प्रकार का युग है जिसमें परमेश्वर ने हमें ठहराया है और ऐसे युग को ordain किया है कि हम ऐसी बातों को सुने जो दूसरे लोग नहीं सुन पा रहे हैं. Glory to God. परमेश्वर की महिमा हो. God bless you, your ministry and your family and your church. और प्रभु आपकी सेवकाई को आपके परिवार को और आपकी कलीसिया को आशीष करे. If God willing and if the Lord tarries, we will be waiting for your next coming. और अगर परमेश्वर की इच्छा हुई प्रभु देर में आता है तो हम आपकी दूसरी सभा के लिए इंतजार करेंगे. Maybe in between the interval, God may take care of you. और बीच के अंतराल में छुट्टी के समय में आप प्रभु आपकी देखभाल करें. Amen. Thank you, brother. Let we sing this one song and we will dismiss from here. अब हम एक गीत गाकर यहाँ से जाएंगे. Lord may bless you all. Yesterday, today, forever, Jesus is the same. All may change, but Jesus never. Glory to His name. Glory, glory. Yesterday, today, forever, Jesus is the same. Hallelujah. All may change, but Jesus never. Glory to His name. Glory to His name. Amen. Glory to His name. सब कोई गाएंगे. All may change, but Jesus never. Glory to His name. Glory, glory. Our joy can Lord serve the Yeshu ek sa hai. हम बदलते वो ना कभी उसके नाम की जय उसके नाम की जय उसके नाम की जय yesterday today forever Jesus is the same. Amen, amen. All may change, but Jesus never. Glory to His name. And to the last, I can just speak of some of the blessing that have been written in the scripture. और अंत में हम कुछ आशीषों को जो वचन में लिखे हुए हैं उन्हें बोल सकते हैं. And the last book, I mean the Saint Jude, spoke of all or wrote of all these things, the blessings. और अंतिम पुस्तक में जो इन आशीषों के बारे में लिखा हुआ है. The book of Jude. और यूदा की पुस्तक. यूदा की पुस्तक. Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless. Before the presence of His glory with exceeding joy, to the only wise God, our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever. Amen. मैं हिंदी में इसको कहता हूँ और ये आशीष यहूदा ने जो लिखा था अपने पत्रियों में हमारे साथ भी प्रभु का अनुग्रह से होगे. अब जो तुम्हें ठोकर खाने से बचा सकता है और अपनी महिमा की भरपूरी के सामने मगन और निर्दोष करके खड़ा कर सकता है उस अद्वैत परमेश्वर हमारे उद्धारकर्ता की महिमा और गौरव और पराक्रम और अधिकार हमारे प्रभु यीशु मसीह के द्वारा जैसा सनातन काल से है अब भी हो और इवान युग रहे. आमीन एंड आमीन. कल ये सप्ताह की अंतिम सेवा जो शुक्रवार की सभा हमारा 6:30 होगी और शनिवार के को एक स्पेशल सभा होने की है
मैं आप लोगों को बाद में खबर करूंगा, हमारे प्लेटफॉर्म से नहीं दूसरे प्लेटफॉर्म से। यदि ऐसा कुछ है तो मैं इमीडिएट आपको खबर करूंगा। जो लोग इसमें शामिल होना चाहेंगे शामिल हो सकते हैं। कल पास्टर रोशन मसीह का प्रचार है और ये सप्ताह का अंतिम सभा है, और अगले सप्ताह किस तरह सभा होगी हम कल इसके लिए चिंता करके बताएंगे। गॉड ब्लेस यू ऑल। लेट बी वेव आवर हैंड्स, हाथ हिलाते हुए वी से ईच अदर गॉड ब्लेस यू। एक दूसरे को प्रभु आशीष करे ये कहते हुए हम यहाँ से विदा लेंगे, और बहन जगदला के लिए आप लोग प्रार्थना में रखेंगे। उनको कोविड हॉस्पिटल में भेज दिया जा रहा है और प्रभु उनकी सुधि रखे, आमीन। उनके परिवार को भी बचा कर रखे। गॉड ब्लेस यू। समस्त को प्रभु आशीर्वाद करंतु। गॉड ब्लेस यू। भौणी जगदला पाई आपण माने प्रार्थना करिवे, तंकर परिवार पाई प्रार्थना करिवे। एबे जणक को जदि कोविड पॉजिटिव हला समस्त परिवार क्वारंटाइन रे चली जिवे। एबे सेमाने भी सेमानन को घरे परिवार रे जेंति कारी असुविधा न हो प्रत्येक प्रार्थना करिवे। गॉड ब्लेस यू। आमेन। थैंक यू। Again, we say, God bless you, Ephesians Tabernacle, the brothers and the pastors. God bless you for your well labor done for us. God bless you again. Amen. Bye.